الحمد لله الذي كتب الآثار ونسخ الآجال والقلوب عنده مفضية والسر عنده علانية الحلال ما أحل والحرام ما حرم والدين ما شرع والأمر ما قضى الخلق خلقه والعبد عبده وهو الله الرؤوف الرحيم وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إن في الجسد مضغة لو صلحت صلح الجسد كله لو فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إن الله بعثني كافة للناس رحمة فأدوا عني أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم मेरे मोहतरम भाई और दोस्तों, इस कायनात का बनना और बिगड़ना ये एक फितरी अमल है। ये बनती भी है, बिगड़ती भी है, टूटती भी है, जुड़ती भी है, तामीर भी है, तखरीब भी है, अंधेरा भी है, उजाला भी है, बहार भी है, खिजां भी है। ऐसे ही इंसानों के अंदर तामीर भी है, तखरीब भी है, अंधेरा भी है, उजाला भी है, बनना भी है, बिगड़ना भी है, सुधार भी है, बिगाड़ भी है, दोनों तरफ। ये कायनात का निज़ाम कुछ इस तरह है। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी खलक़ अस्समावाति वल अर्ध वजअला अज़्ज़ुलुमाति वन नूर। वो अल्लाह जिसने अंधेरे उजाले को खुद बनाया, ये दोनों चीज़ें अल्लाह की बनाई हुई। हाँ, बनने के भी असबाब हैं और बिगड़ने के भी असबाब हैं, अंधेरे के भी असबाब हैं, उजाले के भी असबाब हैं, जमीन की सरसब्जी के भी असबाब हैं और जमीन के बंजर होने के भी असबाब हैं। पहले चूंकि यह दुनिया दारुल असबाब है, अल्लाह के नबी को जब आसमानों पर बुलाना था तो बैतुल मक़दस तक तो सवारी पे ले गए, और जहाँ सवारी की ज़्यादा ज़रूरत थी वहाँ बग़ैर सवारी के ले गए। ना जिब्रील ने हाथ पकड़ा, ना पर पे बिठाया, ना कंधे पे बिठाया, बल्कि अल्लाह के अम्र कुन के साथ ऊपर चढ़े। तो वो अम्र कुन यहाँ भी तो मक्के से बैतुल मक़दस तक भी हो जाता नहीं। ये असबाब की दुनिया है, तो यहाँ अंबिया को भी सबब इख्तियार करवाया गया। तो आपके लिए सवारी लाई गई, आप उस पर सवार हुए। अब बुर्राक पे आसमान नहीं गए, बुर्राक तो वहीं बांध दिया था बैतुल मक़दस। फिर आप ऊपर गए, ऊपर का जहान असबाब का नहीं, कुदरत का जहान है, अम्र कुन। नीचे वापस आए, फिर उसी पे बैठकर आप मक्का पहुंचे। तो सबब की दुनिया में इतने बड़े नबी को भी सबब का पाबंद फरमाया। दाएं बाएं आपके जिब्रील खड़े होते हैं हिफाजत के लिए, लेकिन आप उहद के मैदान में दो जिरा पहन के जा रहे हैं, लोहे की दो जिरा पहन के जा रहे हैं। एक साहबी ने पूछा, या रसूलल्लाह, आपके दाएं बाएं दो नौजवान बड़ी बेजिगरी से लड़ रहे थे, आपने कहा तूने देख लिया? हाँ जी, मैंने देख लिया। कहा मेरे दाएं तरफ जिब्रील थे, बाएं तरफ मिकाइल थे। तो अब आपको जिरा पहनने की क्या जरूरत है? उम्मत को सबक देने के लिए कि ये दुनिया दारुल असबाब है, सबब के साथ निज़ाम चलता है। तो भलाई के भी असबाब हैं, बिगाड़ के भी असबाब हैं, खैर भी
اسباب کے تحت چلتا ہے اور شر بھی اسباب کے تحت چلتا ہے. آپ ہجرت کے لیے نکلے ہیں تو کیا خیال ہے قریش مکہ آپ کو قتل کر سکتے تھے یا آپ پہ غالب آ سکتے تھے؟ فَإِنَّ اللَّهَ هُوَ مَوْلَاهُ وَجِبْرِيلُ وَصَالِحُ الْمُؤْمِنِينَ وَالْمَلَائِكَةُ بَعْدَ ذَلِكَ ظَهِيرٌ. تو اللہ کہہ رہا ہے کہ میں اپنے محبوب کا والی ہوں، مولا ہوں. تو قریش کیا کر سکتے، 2-4 ہزار کی آبادی، لیکن آپ غار میں چھپ رہے ہیں، 3 راتیں غار میں بیٹھے ہوئے ہیں اور پھر راستہ بدل رہے ہیں، اور راستے کا جو گائیڈ ہے، رہبر، ایک کافر ہے، مسلمان نہیں، کافر. وہ بعد میں مسلمان ہوئے، جب وہ راستہ دکھا رہے ہیں اس وقت وہ کافر تھا، کلمہ نہیں پڑھا. ان کو آپ ساتھ لے کے چل رہے ہیں، راستہ بدل رہے ہیں، غار میں چھپ رہے ہیں. تو یہ کیا ڈر تھا، خوف تھا؟ نہیں، امت کو سبق دینا تھا. کس طرح ہر حال میں زندگی کو گزارنا ہے اور ہر حال کے لیے الگ حکم ہے، الگ طریقہ، اس کو اختیار کرنا، یہ سمجھانا تھا. تو شر کو پھیلانے کے لیے شیطان ہے. شر بھی شین سے شروع ہوتا ہے، شیطان بھی شین سے شروع ہوتا ہے. دونوں کی شین اکٹھی ہے، شر بھی شین سے اور شیطان بھی شین سے. شیطان ہے شتن سے، شتن کہتے ہیں رسی کو، رسی. کہ شیطان کے پاس اتنی رسیاں ہیں لوگوں کو پھنسانے کے لیے کہ وہ ہر ایک کو پھندا ڈالتا جاتا ہے، پھنساتا جاتا ہے، ڈالتا جاتا ہے، پھنساتا جاتا ہے. ایک کوئی اللہ کے نیک بندے نے خواب دیکھا کہ شیطان رسیاں اور جال اٹھا کے جا رہا ہے. وہ کہہ لیں گے بھائی یہ کیا ہے؟ کہ یہ میرے پھندے ہیں جس سے میں لوگوں کو پھنساتا ہوں. وہ کہنے لگے ان میں میرے لیے بھی کوئی پھندا ہے؟ وہ کہنے لگا تیرے جیسوں کو تو میں ویسے ہی پھنسا لیتا ہوں، یہ تو بڑے لوگوں کے لیے، یہ بڑے لوگوں کے لیے، تیرے جیسے تو ویسے ہی پھانس لیتا ہوں. شر کو پھیلانے کے لیے شیطان اور شیطان کی محنت، اور خیر کو پھیلانے کے لیے اللہ کا سلسلہ ہے انبیاء کا. انبیاء 1,24,000 اور انبیاء کی محنت. پھر جب انبیاء ختم فرما رہا تھا اللہ تعالیٰ اور اپنے محبوب پر ختم نبوت کی مہر لگا رہا تھا اللہ تعالیٰ، تو پھر ہائے ہائے نبیوں جیسا ایک مجمع 1,24,000 کا صحابہ کی شکل میں تیار کیا. یہ عدد ایسے نہیں ایک جیسا ہو گیا، 1,24,000 نبی آئے ہیں، 1,24,000 صحابہ آئے ہیں، وہ 1,24,000 انبیاء کا بدل بنے. اور جیسے انبیاء نے دین کو، خیر کو پھیلانے کے لیے ایک بے مثال محنت کی قربانی دی، ایسے ہی 1,24,000 صحابہ نے دین کو دنیا میں زندہ کرنے کے لیے بے مثال قربانی دی. یہ واحد مجمع ہے جنہیں اللہ نے زندگی میں کہا کلن وعد اللہ الحسنا، اے میرے حبیب میرا وعدہ ہے آپ کا ہر صحابی جنتی ہے، کوئی جہنم میں نہیں جا سکتا. چاہے کسی نے ایک دن آپ کی صحبت اٹھائی ہو، ایک گھنٹہ اٹھائی ہو، یا 23 سال اٹھائی ہو، جو آپ کی صحبت سے نکل گیا، ہو کے آپ کی محفل سے ہو کے گزر گیا، ایمان لے کے چلا گیا، کلن وعد اللہ الحسنا، آپ کے رب کا وعدہ ہے سب کو جنت دیکھ، کوئی جہنم میں نہیں جا سکتا. صحابہ معصوم نہیں تھے، انسان تھے، خطائیں ہوئیں، لیکن اللہ نے کہا میں نے معاف کر دیا، جنت دے دی. تو آپ کوئی صحابی، کسی صحابی پہ تنقید نہیں کی جا سکتا. میرا اور مولوی شوکت کا معاملہ بگڑ گیا، مولوی شوکت صاحب نے مجھے معاف کر دیا، تو اب مولوی ریاض تو مجھے تانا نہیں دے سکتا کہ تو نے مولوی شوکت کے ساتھ یہ کیا. بھائی صاحب معاملہ معاف کر چکا ہے، اب تیرا تانا دینا تیرے دین کا نقصان ہے.
तो जिस अल्लाह ने अदालत कायम करनी है, कौन अच्छा कौन बुरा, कौन कामयाब कौन नाकाम, वो उनको जिंदगी में कह चुका है कुल्लन वादल्लाहुल हुस्ना, सूरह फतह। क्या मेरे महबूब, और अल्लाह ने दोनों तरह को लिया, दोनों तरह के सहाबा, जो फतह मक्का से पहले ईमान लाए और जो फतह मक्का के बाद ईमान लाए, का ये दोनों बराबर नहीं है, लेकिन जन्नत का वादा सबके लिए है। लिहाजा जब अल्लाह ने माफ कर दिया तो किसी सहाबी की कमी पर, खता पर तंज, तनकीद, जबान का हर की हरकत या कलम की हरकत, ये उसकी आखरत का घाटा है और आखरत का नुकसान है और आखरत की तबाही है। अल्लाह अल्लाह फी अस्हाबी ला तत्तखिदूहुम गरदम मिन बादी, मेरे सहाबा के बारे में अल्लाह से डरना, अल्लाह से डरना, उन पर कोई तंज तनकीद ना करना। मन अहब्बहुम फबिहुब्बी अहब्बहुम वमन अबगदहुम फबिबुग्दी अबगदहुम, जिसने उनसे मोहब्बत की मुझसे मोहब्बत की, जिसने उनसे बुग्ज रखा मुझसे बुग्ज रख। तो नबियों के बाद इस उम्मत को खड़ा किया जाने वाला था खैर के फैलाने के लिए, तो जितने नबी आए उतने सहाबा आए, और अल्लाह ताला ने उनको कुरान में ठप्पा लगा दिया कुल्लन वादल्लाहुल हुस्ना। तो दो निजाम चले, जिस दिन आदम अलैहिस्सलाम उतरे उसी दिन शैतान उतरा, जिस दिन आदम अलैहिस्सलाम ने मेहनत शुरू की उसी दिन शैतान ने मेहनत शुरू की। शैतान की मेहनत पर काबिल तैयार हुआ, आदम अलैहिस्सलाम की मेहनत पर हाबील तैयार हुए। काबिल ने हाबील को कत्ल किया, काबिल शैतान का साथी बना, हाबील अपने बाप के साथी बने। वो खैर का एक, वो खैर की निशानी बन गया, काबिल शर की निशानी बन गया। ये कायनात इस तरह चली और आज तक चल रही और आइंदा भी चलेगी। अल्लाह के इनकार करने वाले भी होंगे, जन्नत दोजख का मजाक उड़ाने वाले भी होंगे, मौत के बाद की ज़िंदगी का इनकार करने वाले भी होंगे, अल्लाह को मानने वाले भी होंगे, जन्नत के चाहने वाले भी होंगे, जहन्नम से डरने वाले भी होंगे, तौहीद के नगमे गाने वाले भी होंगे, रिसालत के नगमे गाने वाले भी होंगे, अल्लाह रसूल पर मर मिटने वाले भी होंगे और अल्लाह रसूल के बागी भी होंगे, जन्नत के तलबगार भी होंगे और जन्नत के मुनकर भी होंगे। सच भी चलेगा, झूठ भी चलेगा, निकाह भी चलेगा, जिना भी चलेगा, शराब भी चलेगी, शरबत भी चलेगा, सूद भी चलेगा, तिजारत भी चलेगी, अदल भी चलेगा, जुल्म भी चलेगा, मोहब्बत भी रहेगी, नफरत भी रहेगी, वफा भी होगी, गद्दारी भी होगी, दयानत भी होगी, खयानत भी होगी, रिश्वत भी होगी, हलाल भी होगा, इंतकाम भी होगा, माफ करना भी होगा, हसद भी होगा और ईसार भी होगा, तकब्बुर भी होगा, तवाज़ो की सिफत भी रहेगी, बुखल भी होगा, सखावत भी होगी। सारा ये ऐसा ही चलेगा, कांटे फूल इकट्ठे ही होते हैं, कांटे और फूल इकट्ठे ही होते हैं, कांटों दार राहों से निकलकर फूलों तक पहुंचा जाता है। शैतान की दावत से मनफी चीजें वजूद में आएंगी और अंबिया की और हक की दावत से मुस्बत चीज़ें वजूद में आएंगी। कुछ लोग इस पर लब्बैक कहेंगे, कुछ उधर लब्बैक कहेंगे, फहदैनाहुन वहदैनाहुन नजदैन, दोनों रास्ते दिखा दिए अल्लाह ताला ने। शैतान भी मेहनत करता है और अंबिया भी मेहनत करते हैं, दोनों की मेहनत दावत है, दावत है। जो मैं शुरू में कह रहा था कि खैर के फैलने का सबब शर के फैलने का सबब, पीछे दोनों का सबब एक है। शर भी दावत से फैलता है, सिर्फ पैसे से नहीं, फहाशी आवारगी से नहीं, पहले दावत चलती है, फिर जहन कबूल करता है, फिर कदम उठता है। और खैर भी दावत से ही है, हिदायत भी दावत से ही है, कि पहले दावत चलती है फिर जहन कबूल करता है फिर कदम उठता है। बल्कि दावत से पहले वही है, वही जो आसमान से आती है नबियों पर, और शर में भी वही है जो शैतान की तरफ से आती है अपने शतुंगड़ों पर। मैं ज्यादा ऊपर चला गया हूं, वही खैर का जरिया, वो वही है, हक है, वही
شر کا ذریعہ وہ وحی باطل ہے. میں دونوں قرآن سے پیش کرتا ہوں. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍ عَدُوًا شَيَاطِينَ الْإِنسِ وَالْجِنِ. ہم نے نبیوں کے دشمن بنائے کچھ انسانوں میں سے کچھ جنات میں سے. ان کا کام کیا ہے؟ يُوحِي بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ زُخْرُفَ الْقَوْلِ غُرُورًا. ایک اور آیت, وَإِنَّ الشَّيَاطِينَ لَيُوحُونَ إِلَىٰ أَوْلِيَائِهِمْ. اب یہ شیطان کی وحی کے دو لفظ میں نے قرآن سے پیش کیے کہ شیطان وحی بھیجتا ہے. کون سی وحی؟ غرورا, جھوٹ, فریب, دھوکا. لیکن وہ کرتا کیا ہے؟ زخرف القول, اپنی جھوٹی وحی کو اتنا خوبصورت بنا کے پیش کرتا ہے کہ لوگ خریدار بن جاتے. اور تم سب اہل علم طلبہ بیٹھے, علماء بیٹھے ہو, ہم نے ابھی یہ سلیقہ ہی نہیں سیکھا کہ ہم ایمان کی دعوت کو اس خوبصورت انداز میں پیش کریں کہ اگلے قبول کر. ہماری بات سن کر لوگ بھاگتے پھر رہے, اور شیطان جھوٹا سودا بیچ رہا ہے, لیکن اس کو اتنا خوبصورت کر کے پیش کرتا ہے کہ سب خریدار بن. چونکہ پریزنٹیشن بہت بڑا علم ہے کہ آپ چیز کو پیش کیسے کرتے ہیں. یہ دکاندار اپنی دکانیں کیوں سجاتے ہیں؟ لوگوں کو کھینچنے کے لیے. میں نے ایک عام سی میڈیسن لینی تھی تو ایک جگہ میں نے گاڑی رکوائی تو بھائی منیر سے میں نے کہا, جو گاڑی چلاتا ہے, میں نے کہا یار یہاں سے وہ میڈیسن لے لو. تو ساتھ ہی میری نظر دوسری طرف پڑی تو سامنے ایک دکان بڑی خوبصورت میڈیسن کی, دوا عام سی, کوئی ایسی دوا نہیں, مہنگی نہیں کہ بھائی کوئی دو نمبر ہو. میں نے کہا منیر بھائی ادھر آ جاؤ, اس دکان سے چل کے لیتے. گاڑی موڑی, دوسری طرف سے گئے, اس دکان سے وہ میڈیسن لی. مجھے کس چیز نے کھینچا؟ اس کی پریزنٹیشن نے. اس نے جو اپنی دکان کو پیش کیا لوگوں کے سامنے اتنا خوبصورت تھا کہ میں وہاں سے چھوڑ کے وہاں چلا. وہ 20 روپے کی دوا تھی لیکن وہاں جانے کی وجہ وہاں چلے گئے میرے 20 روپے, کہ اس نے اپنی دکان کو خوبصورت انداز میں پیش کیا. ہماری بڑی بدقسمتی ہے کہ ہم دین کو بہت بدصورت انداز میں پیش کر, ہماری شدت اور سختی اس نے دین کی شکل عجیب کر دی. اور شیطان اپنے جھوٹ کو اتنا خوبصورت بنا کے پیش کرتا ہے. یہ جھوٹ کی بات نہیں, ایک مثال کے لیے کہہ رہا ہوں, مثال کے لیے کہ دودھ کتنی اعلیٰ چیز ہے لیکن ماؤں کو پیش کرنا نہیں آتا تو بچے پٹ رہے ہوتے ہیں, دودھ نہیں پیتے. اور پیپسی کتنی مضر چیز, کوک کتنا مضر ہے اور بچے چھین رہے ہوتے ہیں, جھپٹ رہے ہوتے ہیں, رو رہے ہوتے ہیں, مائیں چھپا رہی ہیں اور وہ ڈھونڈ رہے ہیں کہ پیپسی والوں نے پیش کرنے میں کمال کر دیا. اور ماں نے دودھ کو پیش کیا غلط, پیو پیو پیو, اسے کیا خبر کہ یہ کیا جی پیپسی والوں نے جو ٹی وی پہ چڑھایا اور نیٹ پہ چڑھایا اور جنید سے گانے گوائے. تو کیا ہوا؟ خریدار بن کے چھوٹے بھی بڑے. مضر ترین جتنے یہ ڈرنکس ہیں, جتنے بھی, میں صرف پیپسی کی بات نہیں کر رہا, آپ کی منت کر تو نہ پیا کرو, اپنی جان کے ساتھ دشمنی ہے, ظلم ہے. ایک چھوٹی 7 اپ کی بوتل میں 7 بڑے چمچ وائٹ شوگر کے ہوتے ہیں, 7 بڑے چمچ. اور یہ وائٹ شوگر کاربن ہے جو تمہارے لیے زہر ہے. لیکن پیش کرنے کی بات, انہوں نے ایسے پیش کیا ہے, دیہاتی بھی پی رہے ہیں, شہری بھی پی رہے ہیں, بچے بھی پی رہے ہیں. پیپی پیپی پیپ, کتنے بچوں سے میں نے سنا پیپی پیپی, پورا کہہ میں نہیں سکتے, پیپی پیپی پیپی, ماؤں سے جوتے بھی کھا رہے ہیں, رو بھی رہے ہیں, پیپی پیپی پیپی, کہ ماؤں نے دودھ کو سلیقے سے پیش نہیں کیا. تو اتنی اعلیٰ چیز جو اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرتوں میں سے بتایا ہے, اگر میری قدرتوں میں سے ہے, نسقیق من بین فرث و دم لبنا خالصا سائغا للشاربین, کہ میرے میں تمہیں گوبر اور خون کے بیچ میں سے کیسا اعلیٰ دودھ پلاتا ہوں,
उसको कोई नहीं पी रहे क्योंकि प्रेजेंटेशन बड़ी गलत, और पेप्सी वाले या सारे ड्रिंक्स वाले वो पेश कर रहे हैं जानते हुए भी कि मुजर बला है, पी रहे हैं। शैतान अपने झूठ को पेश करता है इतने खूबसूरत अंदाज में कि आज सारी उम्मत खरीदार है। कुफर तो है ही पक्का ठेकेदार, लेकिन अहले ईमान भी खरीदारी में पीछे नहीं है। हमारे सारे बाजार झूठ पे चले गए, सूद पे चले गए, हमारे सारे दफ्तर रिश्वत पे चले गए, फहाशी बेहयाई आवारगी, ये सब शैतान की दावत तो है। जुए के अड्डे, शराब के अड्डे, कत्ल गारत, चोरियां, डाके, ये सब शैतान की वही तो है, लेकिन उसने पेश किया बड़ा खूबसूरत बना के खरीदार बन गए। हाय हाय, ये तो मैंने आपको शैतान की वही, अब अल्लाह की वही, इन औहैना इलैक कमा औहैना इला नूहिन वन नबीजीन मिन बादे, ऐ मेरे महबूब मैंने आप पे वही भेजी जैसे नूह से लेकर सारे नबियों तक मैंने वही भेजी, आप पर भी मैंने वही भेजी। ये वही अल्लाह की, ये वही कैसी है, बिल हक अनजल ना हो व बिल हक नजल, इसका उतारने वाला भी हक है और इसका उतरना भी हक है, वह वल हक मेर रब हैं, और ये वही भी हक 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 के नारे लगाते हुए जमीन पर आई है। और वो उसको अल्लाह ने बता दिया ज़ुख़रुफ़ल क़ौल, धोखा धोखा, फ्रेब फ्रॉड, झूठ गुरूरा, अक्सर उसी के खरीदार। फिर वही से नीचे आओ, पहले वही चली शैतान, उसने बड़ा खूबसूरत करके पेश किया, लोग बिकते चले, ईमान के भी सौदे कर दिए, गैरत के भी सौदे कर दिए, अंदर की आवाजों को सुला दिया, बाहर के हंगामों ने अंदर की आवाज को दबा दिया, अंदर का जमीर बोला, तड़पा मशला, फरियाद की, लेकिन बाहर नक्कार खाना था, उसमें तूती की आवाज कौन सुनता। एक शोर, एक हंगामा, तो उधर को दुनिया चल पड़ी। अगला दर्जा हक के फैलने का जरिया वही आती है, वही के बाद अगला दर्जा दावत है, वही नबी पर आती है, नबी दावत देता है। शैतान की वही शैतानों पर आती है, वो दावत देते हैं, दोनों तरफ दावत चलती है, और दोनों कुरान में मौजूद हैं। नूह अलैहि सलाम कह रहे हैं रब इन्नी दऊतु कौमी लैलन व नहारा, मेरे रब मैंने दिन रात अपनी कौम को दावत दी। शैतान कह रहा है क्यामत के दिन, मकान लिया अलैकुम मिन सुल्तान इल्ला अन दऊतुकुम, मैंने तुम्हारा हाथ पकड़ के जिना नहीं कराया था, हाथ पकड़ के चोरी नहीं कराई थी, हाथ पकड़ के पत्थर के आगे सजदे में नहीं गिराया था, हाथ पकड़ के मैंने तेरे मुंह में शराब नहीं डाली थी, मैंने तो दावत दी थी। दऊतुकुम दऊतु कौमी, दऊतु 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 दऊतु, खैर और शर कैसे फैलता है मैं वो निजाम बता रहा हूं कुरान पाक से। जब खैर के निजाम को अपनाएंगे तो अल्लाह खैर को फैला देगा, रोशनियां फैल जाएंगी। नामुमकिन कभी भी नहीं, मायूसी कभी भी नहीं। मायूसी तब हो जो हमने करना हो, करना अल्लाह ने जब चाहे कर दे, हम वो सबब इख्तियार करें जो उसने हमें बताया है। दावत दावत, वही वही, दावत दावत। फिर दावत देने में शैतान भी जान लगा देता है और नबी भी जान लगा देते। शैतान कैसे जान लगाता है, फबिमा अग्वैतनी लअक्उदन लहुम सिरातकल मुस्तकीम ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم عن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين। अल्लाह मुझे तूने निकाला है ना, अब देख मैं जो राहें तेरी तरफ जाती हैं मैं वहां डेरे डालूंगा, ये तो जाएंगे कारोबार करने, मैं नहीं करूंगा कारोबार, मैं तेरी राहों पे जाके ना फंदे लगाऊंगा, फिर तेरी तरफ आने वालों पर हमला करूंगा, कभी आगे से कभी पीछे से कभी दाएं से कभी बाएं से, चारों तरफ से मेरे हमले होंगे, फिर देख लेना
कोई कोई तेरे पास पहुंचेगा, सारे मेरे ही खरीदार बनेंगे, मेरा ही सौदा बिकेगा। तलंबा हो या लंदन हो, अब्दुल हकीम हो या पेरिस हो, मियां चन्नू हो या म्यूनिख हो, सौदा मेरा ही बिकेगा। तो मैं जान लगा दूंगा। उसने जान लगाई। अंबिया भी जान लगाते थे। कैसे लगाई अंबिया ने जान? नूह अलैहिस्सलाम के बाद, रब्बे इन्नी दऊत कौमी लैलन व नहारा, मेरे रब मैंने दिन रात एक कर दिया तेरी तरफ बुलाने में। वो भी ये तुम तो बच्चे चिल्ले में जा रहे हो, वो चिल्ले के लिए नहीं, ये तुम 8 साल माशा तुम अल्लाह के रास्ते में हो, चाहे इल्म के लिए हो चाहे तबलीग के लिए हो, दोनों ही अल्लाह के रास्ते हैं। या अल्लाह मैंने दिन रात एक कर दिया, और कितने साल? 950 साल। मैं हैरान होता हूँ नूह अलैहिस्सलाम के जिगर पर। और तुम तो कितने मोहब्बत से सुन रहे हो, मैं बोल रहा हूँ आप सुन रहे हो, अब सिर्फ आप इतना करो, यूं देखना शुरू कर दो तो मेरा बयान खत्म हो जाएगा। क्योंकि सुनने सुनाने वाले की तरफ अगर तवज्जो ना हो तो उसका तो बयान खत्म हो जाता है। अब नूह अलैहिस्सलाम की सुनो, 950 साल उन्होंने बात की। सुनने वाले कैसे सुनते थे? वइन्नी कुल्लमा दऊतुहुम, या अल्लाह मैं जब भी बात करता था क्या करते थे? जअलु असाबिअहुम फी आज़ानिहिम, कानों में उंगलियां। तुम देख बैठो, मैं तुम्हें वैसे ही बद्दुआएं देता उतर जाऊंगा। कानों में उंगलियां, नहीं सुनेंगे। और सिर्फ कानों में उंगलियां नहीं, वस्तगशौ थियाबहुम, ये यूं करते थे, मुंह पे कपड़ा दे लेते थे और कानों में उंगलियां, नहीं सुनेंगे, नहीं सुनेंगे। मैं कुर्बान जाऊं नूह अलैहिस्सलाम 950 साल ऐसे मजमे से बात की, कि जब वो यूं करते थे कि कानों में उंगलियां और मुंह पे कपड़ा, तो मैं क्या करता था कि जाओ दफा हो जाओ? नहीं, थुम्मा इन्नी दऊतुहुम जिहारा, फिर मैं जोर से बोलता था ताकि बंद कानों में भी आवाज पर्दों से जा टकराए और दिल के दरवाजों पे दस्तक दे। थुम्मा इन्नी आलंतु लहुम, मैं चीख चीख के बोलता था। वह असररतु लहुम इसरारा, जब वो अकेले होते थे तो फिर एक एक की मिन्नत करता था। क्या कहता था? फकुल तस्तगफिरु रब्बकुम इन्नहु काना गफ्फारा, अल्लाह तेरी रहमत याद दिलाता था। ओ अल्लाह से दोस्ती लगा लो, बड़ा मेहरबान है, क्या करेगा? युरसिलिस समा अलैकुम मिदरारा, बारिशें वक्त पर बेहतरीन। व युमदिदकुम बि अमवालिन व बनीन, माल औलाद से मदद करेगा। वयजअल लकुम जन्नातन वयजअल लकुम अनहारा, दरिया बहा देगा, बागात लगा देगा। अंबिया की दावत, दोनों तरफ फना है, एक फना फी तबलीग ईमान है और एक फना फी तबलीग कुफर, एक फना फी तबलीग कुफर के लिए, एक फना फी तबलीग हक के लिए। ये दो रास्ते हैं जिससे हक और बातिल का निज़ाम चलता है। अल्लाह ने हक को वजूद में लाने के लिए फौजें नहीं भेजी, बादशाह नहीं भेजे, हमेशा नबी भेजे। दुनिया का सबसे बड़ा बातिल फिरौन अपने ज़माने का, जो कह रहा आना रब्बुकुमुल आला, ये दावा दुनिया में सिर्फ एक इंसान ने किया है, फिरौन का, मैं रब आला हूँ। तो अल्लाह उसकी तरफ तो कोई बड़ा लश्कर भेजता? मूसा अलैहिस्सलाम, इज़हब इला फिरौन इन्नहु तगा, मेरे कलीम जाओ फिरौन को दावा दो। आगे वो कहते हैं या अल्लाह मुझे तो मार देगा, मैं कैसे जाऊँ, इतना डरे हुए हैं। कह रहे जाओ जाओ, मैं तेरे साथ, मैं तेरे साथ। तो मेरे भाइयों, हक के फैलने का सबब वही और दावत, और बातिल के फैलने का सबब झूठी वही झूठी दावत। इधर शैतान, इधर अंबिया। शैतान की दावत चली, एक मजमे ने अल्लाह का इनकार कर दिया, एक मजमे ने अल्लाह का बेटा बना दिया, अल्लाह को माना बेटा बना दिया, एक मजमा पत्थरों के आगे झुक गया,
एक मजमा अपने जैसे इंसानों को सजदे करने लग गया, एक मजमा जानवरों की पूजा पे लग गया, एक चांद तारों की पूजा पे लग गया, एक मजमे ने आखरत का बिल्कुल इनकार कर दिया, मजहब का इनकार कर दिया। हे हाथ लिमा तो आदू, मौत के बाद कुछ नहीं, इन हिया इल्ला हयात न दुनिया नमू तो व नहया मबऊसीन, मौत के बाद कुछ नहीं है, यही है जो करना है कर लो, आगे कोई पूछने वाला नहीं। ऐजा कुन्ना इज़ामन नखिरा, मर गए हड्डियां पुरानी होकर चूरा चूरा हो गई, कौन उठाएगा कौन उठाएगा। ऐजा मितना व कुन्ना तुराबन व इज़ामन अइन्ना लमबऊसून अव आबाउन अलअव्वलून, कौन उठा सकता है हमारे बाप दादा मरे हुए हमारी बोसीदा हड्डियों को कौन उठा सकता है। अंबिया की दावत, कुल इन्नल अव्वलीन वल आखिरीन लमजमूउन इला मीकात यौम मालूम, बता दो कि अगले और पिछलों को अल्लाह जमा करेगा, अल्लाह उठाएगा। मा खल्क़ुकुम वला बअ्थुकुम इल्ला कनफ्सिन वाहिदा, नबियों की दावत कि तुम्हारा तुम्हें बनाना और तुम्हें मारना, सात अरब को एक इंसान को मारना उठाना, सात अरब को मारना उठाना बनाने वाले बादशाह के लिए बराबर है, कोई मुश्किल नहीं। कमा बदाना अव्वल खल्क़न नुईदु वादन अलैना इन्ना कुन्ना फाइलीन, जैसे तुम्हें बनाया और जैसे तुम्हें मारा वैसे ही तुम्हें उठा दूंगा, वैसे ही तुम्हें उठाऊंगा। फैदा हम मिनल अजदाथ इला रब्बिहिम यंसलून, तुम देखोगे उस दिन तुम कब्रों से निकल रहे होगे। जो शैतान के राहों पर चले वो कब्रों से निकलते ही कहेंगे या वैलना मन बासना मिन मरकदिना, हाय मर गए, ये कब्रों से किसने उठा दिया। जो अल्लाह की राहों पर चले वो भी कब्रों से निकलेंगे, वो जवाब देंगे हादा मा वादर रहमान व सदकल मुरसलून, ये वो दिन है जिसका अल्लाह ने वादा किया था और नबियों ने सच्ची खबर दी थी, ये वो दिन आ गया। हाय वजूह यौम इज़न अलैहा ग़बरा तरहक़ुहा क़तरा उलाइका हुमुल कफ़रतुल फ़जरा, चेहरों पे काली स्याह रात की तरह तारीकी छाई हुई होगी, ये नाफरमान चेहरे हैं। ख़ाशियतुन आमिलतुन नासिबा तस्ला नारन हामिया तुस्का मिन ऐनिन आनिया, ये थके हुए वीरान परेशान काली रात की तरह तारीक चेहरे हैं, इनके लिए जहन्नम की आग के सिवा कुछ नहीं, खोलते पानियों के सिवा कुछ नहीं। युस्का मिन माइन सदीद, उबली हुई पिघलती हुई पीप के सिवा कुछ नहीं। वुजूह यौमइज़िन नाइमा, ये देखो तरोताजा चेहरे, लिसाइहा राज़िया, ये देखो खुशबाश राजी चेहरे, मुस्फिरा रोशन वाहिका हंसते, मुस्तबशिरा अंदर से खुशियां फूट रही हैं, ये देखो ये वो ये कौन है, ये कामयाब, ये नबियों की दावत पे चलने वाले लोग हैं। आज इनका चेहरा देख, तबयद्दु वजूज रोशन चेहरे, ये कौन है, ये शैतान की दावत पे चलने वाले, तस्वद्दु वजूह इनके चेहरे काली रात, इनके चेहरे चमकता सूरज, इनके चेहरे मुस्कुराते, इनके चेहरों पे काली रात की तारीकियां, ये हंस रहे ये रो रहे ये मुस्कुरा रहे, वो धाड़े मार के रो रहे। यौम यउद्दुज़्ज़ालिमु अला यदैहि, यहां से काटना शुरू करेगा अपना हाथ और ये पूरी कोहनी तक चबा जाएगा। या लैतनी तख़ज़्ज़ु मअ रसूल सबीला, यो वैलता लैतनी लमत्तख़िज़ फ़लानन ख़लीला, हाय काश मैं भी नबियों के साथ चलता, मैं नबियों की दावत पे लब्बैक कहता, हाय काश मैं शैतानों का साथी ना बनता, मैं शैतानों की राह पे ना चलता। लेकिन आज करो ना किसी काम का नहीं है, दुनिया में एक आंसू का कतरा 70 साल के गुनाह धो देता है, एक आंसू का कतरा जमीन आसमान गुनाहों से भरा हो तो एक आंसू का कतरा सारे गुनाह धो देता है। और वहां इतना रोए कि इसके आंसू में बैरी जहाज चले फिर भी इसका रोने का कोई नफा नहीं है। तो ये दो निजाम हैं, अल्लाह ताला ने जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सारे आलम सारे जमानों का नबी बनाकर भेजा। तबारकल्लज़ी नज़्ज़ला अल फुरक़ान अला अब्दिही लियकून लिल आलमीन नज़ीरा,
कुल कायनात छुपी हुई सामने उनके नबी बनाकर, या अय्युहन नबी इन्ना अरसलनाका शाहिदन व मुबशिरन व नज़ीरा व दाइयन इलल्लाह बिइज़्निही व सिराजन मुनीरा, शाहिद मुबशिर नज़ीर दाई इलल्लाह सिराज मुनीर, व मा अरसलनाका इल्ला रहमतन लिल आलमीन, कुल कायनात के लिए नजर आने वाली ना नजर आने वाली रहमत बना के भेजा, वमा अरसलना का इल्ला रहमतन लिल आलमीन, वमा अरसलना का इल्ला काफतन लिन्नास बशीरन व नज़ीरा। अजब बात है, कुल कायनात के लिए एक नबी, और उम्र भी इतनी थोड़ी, 63 साल टोटल, 63 साल। ये 63 साल कौन से हैं? अरबी महीनों के मुहर्रम सफर, मुहर्रम सफर। और अंग्रेजी लिहाज से कितने बनते हैं? 61 साल, 1 महीना, 16 दिन। 61 साल, 1 महीना, 16 दिन। अगर 12 पैदाइश हो, 12 वफात हो, और बाज़ उलमा 9 को पैदाइश फरमाते हैं और 12 को वफात फरमाते हैं, तो फिर 63 साल और 4 दिन। अरबी महीनों के लिहाज से 61 साल, 1 महीना, 20 दिन। अंग्रेजी महीनों के लिहाज से इतनी थोड़ी उम्र, और सारा आलम, सारे जमाने, सारी कायनात पर नबूवत का ऐलान, जानदारों पर, बेजान पर। आप निकले कजाए हाजत के लिए, कोई वो नहीं थी, पर्दे की जगह नहीं थी, छोटी छोटी झाड़ियां थी। तो आपके साथ हजरत जाबिर थे, आपने कहा जाबिर इन झाड़ियों से कहो अल्लाह के रसूल के लिए पर्दा बनाओ। और इधर इंसान नहीं सुनते, यहां झाड़ियां सुन रही। तो जाबिर आगे बढ़े, कहा अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि मेरे लिए पर्दा बनाओ। ये झाड़ी भाग के इधर आई, ये यूं आई, वो यूं आई, ये इधर गई, वो उधर से आई, वो वहां से आई, वो वहां से आई, और मिलकर एक पूरा झुंड बन के पर्दा बन गया। अल्लाह के महबूब फारग होकर उठे तो हर झाड़ी वापस अपनी जगह पे पहुंच गई। ये मेरे नबी की नबूवत है, जो दरख्तों को भी पता है कि ये अल्लाह के नबी हैं। आप सोए हुए हैं तबूक के सफर से वापस या कोई और गजवा से, एक किनारे से दरख्त तेजी से जमीन को चीरता हुआ आया और आपके ऊपर आकर यूं खड़ा हुआ, और फिर थोड़े देर के बाद वापस चला गया, अपनी जगह पर जाकर फिट हो गया। जब आपकी आंख खुली तो हजरत अनस ने अर्ज किया, रसूलल्लाह वो दरख्त यूं आया यूं गया, आपने यूं देखा? कहो हो, ये असल में मुझसे दूर था, मुझे देख नहीं पा रहा था, तो इसने अल्लाह की बारगाह में अर्ज की कि अल्लाह तेरे नबी का दीदार करना चाहता, मुझे इजाजत दे दे। तो अल्लाह ने इजाजत दी तो मेरे दीदार को आया था, देख के वापस चले। इतनी जबरदस्त नबूवत, बेजान चीजें, नबातात। चलो नबातात में भी कोई जान होती है, जान होती है। आप पत्थर के पास से गुजरते थे तो पत्थर बोलता अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, बेजान। अभी आपकी उम्र 12 साल है और चचा के साथ सफर किया है शाम का, बहरा राहिब के पास काफिला उतरा है, बहरा की नजर आप पर पड़ी है, तो 10 साल की उम्र थी उस वक्त, बहरा की नजर पड़ी है, वो कहता है काफिले वालों तुम्हारा खाना होगा। काफिले वाले कहने लगे पहले तो कभी नहीं खिलाया, कब बस एक काम है। दावत हुई, सारा काफिला आ गया, आप नहीं थे, तो उसने नजर दौड़ाई, कहने लगा सारे हो क्या? एक बच्चा है ऊंट चराने गया हुआ है। कहा अल्लाह के बंदो उसी की तो फैल तो तुम्हें खिला रहा हूं, तुहनू क्या पूछना है, उसको बुलाओ। तो आप तशरीफ ला रहे हैं और बहरा आपको देख रहा है, आपकी चाल देख रहा है। जब आप तशरीफ लाए तो क्या देखा कि छांव खत्म है, सब लोग छांव को घेर चुके हैं, अब साए में बैठने की जगह नहीं। पहले आप नहीं देखा कोई जगह नहीं, तो आप धूप में बैठ गए। जो ही आप धूप में बैठे तो चंद शाखों ने तेजी से आगे बढ़ के आप पे साया कर दिया। ये तो मुल्क शाम के दरख्त को पता है कि ये कौन है, तो लंबे वालों को नहीं पता कि वो हस्ती कौन है, इन नौजवानों को नहीं पता कि वो हस्ती, मेरे मुल्क वालों को नहीं पता। पता होता तो मेरे मुल्क का ये हाल होता।
तो वो बहरा करीब आया, आपको खड़ा किया, आपकी आंखों में देखा, कहने लगा इसका बाप कौन है? तो हजरत अबू तालिब, मैं का झूठ, मेरा इल्म कहता है इसका बाप मर चुका है। फरमाया सच कहते हो, ये मेरे भाई का बेटा है पर मेरे बच्चों से ज्यादा मुझे महबूब है। क्या इसकी आंखों में ये सुर्ख लकीरें सफर की वजह से पड़ी हैं या मुस्तकिल हैं? का मुस्तकिल हैं। फिर कुर्ता उठाया, पीछे से देखा तो मुहर नबूवत। का मियां साहब इस बच्चे को वापस ले जा, इसके बहुत दुश्मन हैं आगे, ये आने वाले वक्त का नबी है। ये तो नबी हैं, मेरे हबीब हैं, अल्लाह ने मेरे नबी के साथियों का। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु तशरीफ ले गए मुल्क शाम तिजारत के लिए। वहां मंडी में हो गई लड़ाई एक शामी से, उसको मारा मुक्का, वो मुक्का पड़ा मूसा अलैहिस्सलाम वाला मुक्का, वो तो मर गया। अब उनको पकड़ने लगे तो वो भाग पड़े, और कहां अरब का बद्दू, कहां शहरी, कहां मिलाई देता। वो इतना तेज भागे कि वो पीछे पहुंच नहीं पा रहे थे और भागे जा रहे थे। तो एक पादरी अपने गिरजे के दरवाजे पर खड़ा देख रहा था कि अरब नौजवान, जब वो करीब आया तो उसको यूं इशारा किया, अंदर आ जाओ, अंदर पहुंचा दिया। फिर दरवाजे पे खड़े हो लोग, पीछे पीछे आए, हजरत हजरत आपने कोई बद्दू तो नहीं देखा इधर अरबी? क्या हुआ? कहा हमारे बंदे को कत्ल करके भागा। कहा भाई इधर कोई नहीं, चलो। वो बड़े बुजुर्ग थे तो वो सारे चले गए, ये अंदर तशरीफ ले गए। कौन हो? अरबी। कहां से आए हो? मक्का से। तुम्हारे शहर में किसी ने नबूवत का ऐलान किया है? कहा नहीं। ये अभी वो वक्त है जब हमारे नबी ने नबूवत का ऐलान नहीं फरमाया? कहा नहीं। तुम्हारे शहर में एक नबी होने वाला है, तेरे मुकद्दर में उसका साथी होना लिखा है, और इस शहर की फतह तेरे हाथों लिखी हुई है, तो मुझे तहरीर करके दो कि जब तेरी फौजें मेरे शहर में दाखिल होंगी तो मेरे गिरजे को नुकसान नहीं पहुंचाएंगी। और समर कहने लगे मेरी गुर्बत का मजाक क्यों उड़ाते? तो मैं जान तो तंग आया पे, तू मैनू बादशाह ही सुना रहे हैं। वो कहने लगा तुम्हारा इसमें क्या जाता, तुम मुझे, मैं ये लिख रहा हूं। हजरत उमर लिखना जानते थे, कहा तुम मुझे लिख के दे दो। तो जान बचाने के लिए तो आदमी हर हीला करने को तैयार होता। उन्होंने कहा चलो मैनू क्या फर्क पड़ता। उन्होंने लिख के दे दिया, और फिर जमीन आसमान ने वो दिन देखा जब उमर के दौर में सहाबा की फौजें शाम में दाखिल हो रही थी, और उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु का फरमान पहुंच रहा था कि फला गिरजा फला राहिब को कुछ नहीं कहना, मैं उसे अमान दे चुका हूं। तो मेरे नबी के साथियों को पहली किताबों में लिखा जा चुका था। कैसर शाम के बादशाह ने हिशाम बिन आस रजी अल्लाह तआला अन्हु को भेजा अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने दावत देने के लिए। अल्लाह के नबी ने भी दावत दी थी, उसने इनकार कर दिया था। फिर सिद्दीक दौर में गए हिशाम बिन आस रजी अल्लाह तआला अन्हु और एक और आदमी। तो कैसर ने उनको अपने महल में बुलाया और एक बड़ा संदूक खोला, उसमें से तस्वीर निकाली। एक तस्वीर, उसके पीछे दो और तस्वीरें। कब पहचानते हो ये कौन है? तो हजरत हिशाम रो पड़े, कहा ये तो मेरे नबी की तस्वीर है। कहा ये जो पीछे दो हैं ये कौन है? कहा ये अबू बकर हैं, ये उमर हैं। वो कहने लगे तुम्हारे पास ये कहां से पहुंचा है? कहा ये अल्लाह ताला ने दानियाल अलैहिस्सलाम के खजाने में ये संदूक हमें मिला। दानियाल अलैहिस्सलाम के खजाने से हमें ये संदूक मिला जिसमें अंबिया की, मैंने आपको मुख्तसर कर दिया, आखिरी हिस्सा सुना दिया। उसने कई तस्वीरें निकाल के दिखाई, फिर बताया ये आदम अलैहिस्सलाम हैं, ये इब्राहिम हैं, ये मूसा हैं, ये नूह हैं, ये फला हैं, ये फला हैं। फिर आखिरी खाना खोला तो उसमें हमारे नबी की तस्वीर साथ अबू बकर और उमर की तस्वीरें थीं। तो इन्होंने कहा ये अबू बकर हैं, ये उमर हैं।
कहा वाकई ये वही हैं? कहा वाकई ये वही हैं। कहा है काश अगर मुझे मुल्क का इश्क ना होता तो मैं सर के बल जाता और जाके कलमा पढ़ता, पर मेरा मुल्क मेरे हाथ से चला जाएगा। सारे आलम की नबूवत उम्र कितनी? 63 साल, और नबूवत का जमाना 23 साल, 8156 दिन, 8156 दिन। और सारे आलम को मुसख्खर कर दिया, एक कायनात के नबी आ रहे हैं, कुल कायनात के नबी आ रहे हैं, नबियों के भी सरदार आ रहे हैं। आसमान के ऊपर तक परवाज कर दी, जमीन से उठाकर अर्शों तक पहुंचा दिया, अपने और अपने दरमियान हबीब के दरमियान पर्दे उठा दिए और हबीब और महबूब को आमने सामने कर दिया। अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु, ऐ मेरे हबीब आपका रब आपको सलाम पेश करता है। बात तो इन सारे खला चीर गए, ना कोई खलाई लिबास ना कोई रॉकेट। सुब्हानल्लज़ी असरा बिअब्दिही लैला मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक्सा, वो उठाया पहला आसमान। आदम अलैहिस्सलाम फूलों के हार लेके खड़े, आगे गए दूसरा आसमान, ईसा अलैहिस्सलाम, यहया अलैहिस्सलाम, ज़करिया अलैहिस्सलाम फूलों के हार लेके खड़े, ये फूलों के हार तो मैं कह रहा हूँ इस्तकबाल के लिए खड़े हैं। तीसरा आसमान यूसुफ अलैहिस्सलाम इस्तकबाल के लिए हार लेके खड़े, चौथा आसमान इदरीस अलैहिस्सलाम फूलों के हार लेके खड़े, पांचवा आसमान हारून अलैहिस्सलाम खड़े। मुझे लगता मैंने कहीं पढ़ा नहीं, मुझे लगता उस दिन अल्लाह ताला ने सारे आसमान के फरिश्तों से कहा होगा अपने सजदे रुकू छोड़ो, आओ मेरे नबी का इस्तकबाल करो, दीदार भी करो इस्तकबाल के। आज की बंदगी यही है कि इसका इस्तकबाल करो, दीदार करो। जब नबी आ रहे हैं तो फरिश्ते भी आए ही होंगे, कहीं पढ़ा तो नहीं, ऐसे दिल में आता है। अल्लाह ताला ने सारे आसमानों को खड़ा कर दिया, मेरे हबीब आ रहे हैं, हबीबुल्लाह, नबीउल्लाह, खलीलुल्लाह, कलीमुल्लाह, मोहम्मद अहमद, माही हाशर, आकिब फाते, खातिम अबुल कासिम, ताहा यासीन, मुजम्मिल मुद्दफ़िर, शाहिद मुबशर, नदीर दाई इलल्लाह, सिराजम मुनीर, या अय्युहल मुजम्मिल قم الليل إلا قليلا يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك هي هي يا أيها الرسول يا أيها النبي يا أيها المزمل يا أيها المدثر حامد محمود طه ياسين أبو القاسم ماهي هاشر عاقب فات خاتم أحمد محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قسي بن كلاب بن مرة بن كعب بن لبي بن غالب بن فهر بن مالك بن نضر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس بن مدر بن نزار بن معد بن عدنان بن أود بن هميصة بن سلامان بن عوس بن بوز بن قموال بن أبي بن عوام بن ناشد بن حزاب بن بلداس بن يضلاف بن طابخ بن جاهم بن ناحش بن ماخي بن عيفي بن عبقر بن عبيد بن الدعاء بن حمدان بن سنبر بن يثربي بن يحزن بن يلهم بن إرعوى بن عيدي بن زيشان بن عيسر بن أقناط بن إيهام بن مقصر بن ناحر بن زارع بن سمي بن مزي بن عوض بن عرام بن قيدار بن إسماعيل بن إبراهيم بن آذر بن ناحور بن سرود بن رعوب بن فائد بن عابر بن أرفق شاد بن سام بن نوح بن لامك بن متوشعل بن ذريس بن يرد بن ملهى الإيل بن قنان بن عنوش بن شيس وبن آدم عليه الصلاة والسلام وأحسن منك لم تر قط عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرئا من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء يا خير من دفنت في القاء أعظمه فطاب من طيبهن القاء والأقم نفس الفداء
قبر انت ساكنه فيه العفاف وفيه الجود والكرم انت الشفيع الذي ترجى شفاعته على الصراط اذا ما زلت القدم وصاحباك لا انساهما ابدا مني السلام عليكم ما جرى القلم هي نسيما جانب بطها گزر كن ز احوال محمد را خبر خبر كن ببر این جان مشتاقم دراجا فدای روزه خیر البشر کن اے میرا تیرا نبی ہے یہ کائنات کے نبی ہیں یہ وہ ہیں جنہیں آج امت نے بھلایا تو ذلتوں اور پستیاں ان کا مقدر بن گئیں انہوں نے ایٹمی طاقت بن کے دیکھا اللہ نے ذلت کے طوق مزید پہنا دیے یہ تیل کے مالک بنے اللہ نے انہیں ذلیل و رسوا کر کے دکھا دیا یہ سونے چاندی کے مالک بنے یہ زمینی ذخائر کے مالک بنے یہ ایٹمی طاقت کے مالک بنے پر انہوں نے اپنے نبی سے بے وفائی کی اس کی زندگی کا مذاق اڑایا اس کی زندگی کو گھروں سے نکالا بازاروں سے نکالا یونیورسٹیوں سے نکالا عدالتوں سے نکالا ایوانوں سے نکالا شہروں سے نکالا دیہاتوں سے نکالا جسم سے نکالا لباس سے نکالا معاشرت سے نکالا سیاست سے نکالا تجارت سے نکالا زراعت سے نکالا عدالت سے نکالا حکومت سے نکالا جو تمہارے لیے آیا اور تمہارے لیے پگھل گیا روتے روتے بے حال ہو گئے لاؤ ایسی وفاؤں والا لاؤ ایسی کوئی رونے والی ماں دکھاؤ کوئی ایسا رونے والا باپ دکھاؤ کوئی ایسا تڑپنے والا وجود دکھاؤ جو نافرمانوں کے لیے بھی آنسو بہائے جو بے ہے جو باغیوں کے لیے بھی تڑپ تڑپ کے اللہ کو منائے کوئی نبی ایسا رویا ہو بتاؤ کوئی ماں ایسے تڑپی ہو بتاؤ لیکن پوری امت کے مرد و عورت کے ہاتھ میں دوری دھار کا خنجر ہے اور اسی کے سینے پر وار ہیں جو سینہ انہی کے لیے جل جل کے کباب ہو گیا تھا اسی زندگی پر وار ہیں جو زندگی ان پہ فدا ہو گئی تھی جس کے لیے سونا چاندی کے ڈھیر لگانے کو اللہ تیار ہو احد پہاڑ سونا چاندی بنانے کو تیار ہو وہ بھوک سے تڑپ رہے ہیں گھر میں اور یوں لٹک جاتے ہیں چارپائی کا آسرا لے کر ہم عائشہ اٹھ کے بیٹھتے ہیں یا رسول اللہ کیا ہوا عائشہ بھوک بڑی لگی ہے بھوک بڑی لگی ہے مسجد میں تشریف فرما ہے چہرے کا رنگ پیلا کعب بن عجرہ بے ابھی انت و امی یا رسول اللہ میرے ماں باپ قربان یا رسول آپ کو کیا ہوا رنگ کیوں بدل گیا دیکھو یہاں انگلی رکھی ککاک ما دخل جوفی ما یدخل جوف ذات کبد منذ الثلاف آج تین دن گزر چکے ہیں اس پیٹ میں ایک لقمہ داخل نہیں ہوا ان کی امت کا تاجر کہتا ہے جھوٹ نہ بولوں تو روٹی کہاں سے کھاؤں افسر کہتا ہے رشوت نہ لوں تو روٹی کہاں سے کھاؤں منڈی کا تاجر کہتا ہے ملاوٹ نہ کروں تو پیسہ کہاں سے کھاؤں وکیل کہتا ہے ظالم کا کیس نہ لوں تو پیسے کون دے گا عدالت کا جج کہتا ہے اتنے پیسے لاؤ فیصلہ حق میں لے لو آپ باغ میں داخل ہوئے عبداللہ بن عمر ساتھ ہیں کھجوریں گری پڑی تھی آپ اٹھا کے صاف کر کے کھانے لگے عبداللہ تو نہیں کھاتا کہا جی مجھے بھوک نہیں کہ عبداللہ مجھے بھوک لگی ہے آج چوتھا دن ہے میں نے کچھ نہیں کھایا چوتھا دن اور امت پراٹھوں پہ بک گئی ایک نئے ماڈل کی گاڑی پہ بک گئے چند ڈالروں پہ بک گئے ابھی سوئٹزرلینڈ سے ہو کے آ رہا ہوں بھرے پڑے ہیں پاکستانیوں کے کالے پیسے
चंद चंद पैसों पे बिक गए। कब तक जिंदा रहोगे, कब तक इस पैसे से खेलोगे, कब तक घर की छतों में पनाह देगी? क्या कब्र का गढ़ा तैयार नहीं है? क्या कफन बाजार में मौजूद नहीं है? क्या कब्र के कीड़े खत्म हो गए? कब्र की अंधेरी रात पे सूरज चढ़ाया है, मुनकर नकीर कमजोर हो गए हैं, जन्नत आग लग गई है, जहन्नम बुझ गई है। कब तक, कब तक? वमल हयातु दुनिया इल्ला मताउल गुरूर, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, वइन्नमा तुवफ़ौना उजूरकुम यौमल क़ियामा। क्या वो दिन नहीं आएगा? फ़इज़ा जाअत तम्मतुल कुबरा, नहीं आएगा हंगामा। फ़इज़ा जाअत साख़ा, वो चीख नहीं आ सुनोगे। फ़इज़ा नुफ़िख़ फ़िस्सूर नफ़्फ़तुन वाहिदा, वो आवाज नहीं आएगी, वो फाड़ देगी पहाड़ों का जिगर, चीर देगी जमीन का सीना, जेरो जबर कर देगी आसमान की वसातों को, बेनूर कर देगी चांद सूरज सितारों सैयारों को। हे ओ मेरे भाइयों, कुत्ता एक वक्त तुम्हारे घर खाता है, जिंदगी भर तुम्हारे दरवाजे पे गुजार देता है। इतने नीचे हम ना जाएं कि कुत्ते की वफा हमसे आगे चली जाए। इतने नीचे ना जाओ कि क़यामत के दिन कुत्ते हमें पड़ जाएं, ज़ालिमो हम तो नापाक तुमसे वफा करके। तुमने कौन सा कलमा पढ़ा था कि चंद सिक्कों पे तुम बिके, एक बंगले एक कोठी पर तुम बिके, तुम्हारे घर में हमने तुम्हारी रूखी खाकर पहरा दिया, जिंदगी तुम्हारे दर पे गुजार दी, तुम्हें हमें से सबक न मिला। एक छोटा सा कुत्ते का बच्चा कहीं हमारे घर आ गया, हमारी मां जिंदा थी, बाप फौत हो गए थे, हम दोनों भाई गैर हाजिर, मेरी मां ने नौकरों से कह दिया उसको रोटी डाल दिया करो, वो उसी घर का ही होके रह गया, कभी आना जाना होता तो नजर आता। मरी मां मर गई, उसे तो नहीं पता चला कि मुझे खाना खिलाने वाली मर गई। वो कुत्ता उसी घर में भूखा प्यासा मर गया, घर नहीं छोड़ा, उसकी लाश घर से निकली और पैगाम दे गई तारक जमील को, कह दे कि नमक के साथ यूं वफा की जाती। अल्लाह से बढ़ के कौन है मोहसिन? अल्लाह के नबी से बढ़ के कौन है मोहसिन? दो ही तो हस्तियां थी जिनसे वफा करनी थी, एक अल्लाह एक उसका रसूल। जाओ यूनिवर्सिटियों में देखो जवान क्या कर रहे हैं, को एजुकेशन ने क्या क्यामत ढा दी है, हया के जनाजे कब के उठ गए, गैरत का दामन तार तार, हया किसी कोने में आंसू बहाता फिर रहा है। सिर्फ जिंदाबाद मुर्दाबाद से अल्लाह की मदद उतरती तो कब की उतर चुकी होती, जलसे जुलूसों से अल्लाह साथ होता तो कब का हो चुका होता। जिंदगियां बदलनी पड़ेंगी, जिंदगियां बदलनी पड़ेंगी। इतनी वफा कुत्ते जितनी वफा पे आना होगा। चलो इंसानों जैसी ना सही, एक जानवर जैसी कर लो, जानवर जैसी। तो ये दुनिया भी तुम्हारी है, आखिरत भी तुम्हारी। अल्लाह इकबाल की कब्र ठंडी करे कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज है क्या लोहो कलम तेरे हैं। पांचवें आसमान पे हारून अलैहिस्सलाम खड़े हैं फूलों के हार लेकर, छठे आसमान पर मूसा अलैहिस्सलाम खड़े हैं फूलों के हार लेकर, सातवें आसमान पर इब्राहिम अलैहिस्सलाम खड़े हुए हैं
नबी कह रहे थे हमारे भाई आ गए, हमारे भाई आ गए, नबी आ गए, भाई आ गए। जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम आए तो कहने के मेरा बेटा आ गया, मेरा बेटा, वाह मेरा बेटा आ गया। सिदरतुल मुंतहा पे जिब्रील भी अटक गए, या रसूल अल्लाह आगे मेरे पास वीजा कोई नहीं, आगे वीजा कोई नहीं, आज की जुबान में आगे वीजा कोई नहीं, बगैर वीजे के गया तो जल के राख हो जाऊंगा। फिर मेरा अल्लाह था और उसका हबीब था, सौरालम तो आपको अल्लाह ताला नूह अलैहिस्सलाम जैसी उम्र तो देता, अगर आपकी उम्र नूह अलैहिस्सलाम जितनी होती तो आज हम भी साहबी होते, जो 1450 साल उम्र पाई उन्होंने। और सुलेमान अलैहिस्सलाम जैसा तख्त देता, ज़ुल्करनैन जैसे लश्कर देता, कायनात के सबसे बड़े नबी और सबसे बड़े फकीर, सबसे बड़े नबी सबसे बड़े फकीर, तो आइंदा आने वाली नस्लों के लिए हिदायत का निज़ाम क्या बनाया? 1,24,000 सहाबा खड़े किए और उनको हज के मैदान में अरफात में जमा किया, और 1,24,000 नबियों ने जो काम किया था दावत देना, वो अपनी उम्मत को मुंतकिल किया। फल्युबल्लिग शाहिदुल गायब, 10 तारीख को, फिर 11, फल्युबल्लिग शाहिदुल गायब, फल्युबल्लिग शाहिदुल गायब, मेरा पैगाम आगे पहुंचाना तुम्हारे जिम्मे हो गया। इस उम्मत को दावत का काम मिला, इस उम्मत को दावत की मेहनत मिली और दीन की हिफाजत मिली और दीन को जान माल से ज्यादा अजीज करना मिला, और उन सहाबा ने नबियों की तरह दीन को पानी देकर दिखाया। और आज दीन हमारे पास पहुंचा हुआ है, इसके पीछे 1,24,000 नफूस की खूबसूरत जिंदगी है और उनका आली है। क्या अल्लाह उनकी तारीफ करता है, वाह मोहम्मद रसूलुल्लाह वल्लदीन माहु, ये जो मेरे नबी हैं, ये मेरे रसूल हैं, जो इनके साथी हैं ना, ये कैसे हैं? अशिद्दाउ अलल कुफार, कुफर पे बड़े शदीद, रुहमाउ बैनहुम, आपस में बड़े मेहरबान, तराहुम रुकअन सुज्जदन, ये कभी मैं इनको देखता हूँ रुकू में, कभी इनको देखता हूँ सजदे में, तू भी देख ये रुकू में ये सजदे में, यब्तगून फज़लन मिन अल्लाह व रिदवाना, ये सिर्फ मेरी रजा के लिए है, मेरी रजा के लिए, कभी सजदे में कभी रुकू में, कभी मेरे पैगाम को लेकर फिरे, हाय हाय हाय। फिर मुझे इकबाल याद आ गया, दी अजान ने कभी यूरोप के कलीसाओं में, कभी अफ्रीका के तपते हुए सहराओं में, शान आंखों में न जचती थी जहांदारों की, कलमा पढ़ते थे हम छाओं में तलवारों की। नक्श तौहीद का हर दिल पे बिठाया हमने, जेर खंजर भी ये पैगाम सुनाया हमने, ये सहाबा इसकी ताबीर बने, कभी अर्श पर कभी फर्श पर, कभी उनके दर कभी दर बदर, गमे आशिकी तेरा शुक्रिया मैं कहां कहां से गुजर गया, कभी रास्तों में तनहा कभी हूं वरूद सहरा, मैं जुनून का हम सफर हूं मेरा कोई घर नहीं है। ये इस पाकीजा जमात ने मेरे नबी के पैगाम को उठाया और दुनिया के आबाद किनारों तक पहुंचाया। मैं मराकेश गया पिछले साल, वहां एक शहर है आसफी, आसफी असफा का बिगड़ा हुआ है, अफसोस उखबा बिन नाफे रजी अल्लाह ताला ने तूनस में दाखिल हुए और चलते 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 मराकेश, और मराकेश के आगे बहरों की अनूस देखा तो बेकरार होकर घोड़ा डाल दिया। जब समंदर की मौजों ने घोड़े को रोका तो आसमान की तरफ तलवार उठाकर कहे मेरे रब, हाय अफसोस मेरे पास असबाब नहीं इस समंदर को पार करने के, अगर मेरे पास असबाब होते और मुझे पता होता कि उस पार भी कोई रहता है तो मैं तेरा पैगाम उस पार भी पहुंचाता।
अलजज़ायर में सोए हुए हैं, अबू रुवैफा अंसारी लीबिया में, अबू जुमा बलवी त्योनस में, अबू लुबाबा अंसारी त्योनस में, अबू जुमा हुदैबिया में अल्लाह के नबी के हजाम थे, आपका उसरा, आपके सर पे उसरा फेरा, अबू जुमा उनकी कब्र के साथ अल्लाह के नबी के बाल भी जो उनके साथ हमेशा रहते थे वो बाल भी वहीं दफन हैं। मैं कैरवान गया अभी जनवरी में तो वहां ज़ियारत की कब्र की, एक जमात उठी नबियों की तरह जिन्होंने अल्लाह के पैगाम को दुनिया के आखिरी किनारे तक पहुंचाया और दुनिया में जन्नती होने का टाइटल लिया। आप मस्जिद में दाखिल हो रहे थे, आपके दाएं तरफ वो बकर थे, बाएं तरफ उमर थे, लोग सामने बैठे थे, तो आपने उनके यूं हाथ पकड़ लिए, तो देखो हकदा नुहशर यौमल क़यामा, क़यामत के दिन हम तीनों ऐसे उठाए जाएंगे कि मेरे दाएं तरफ अबू बकर होगा, मेरे बाएं तरफ उमर होगा, हम ऐसे क़यामत के दिन उठाए जाएंगे। आपने फरमाया मेरा एक उम्मती है जब जन्नत के दरवाजे पर आएगा तो आठों दरवाजे कहेंगे मरहबन मरहबा, अजी हजरत आप इधर से गुजरे, जी नहीं नहीं आप यहां से गुजरे, हजरत आप यहां से गुजरे, भाई आप इधर से आ जाओ, भाई इधर से, भाई इधर से, आठों दरवाजे पुकार रहे हैं। सलमान फारसी ऐसे होकर खड़े हुए, या रसूल अल्लाह कौन है ये? आपने कहा ये अबू बकर बिन अबी कुहाफा, ये है अबू बकर बिन अबी कुहाफा जिसको जन्नत का हर दरवाजा कहेगा इधर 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 इधर। पर हमने कहा उमर रात एक महल देखा बड़ा जबरदस्त, जन्नत में एक ईंट जो याकूत की, एक जुमरुद की, एक मोती की। मैंने कहा किसका है? मुझे कहा गया कुरैशी का है, तो मुझे ख्याल है मेरा होगा इतना आलीशान। तो मैं आगे बढ़ा तो फरिश्ते ने कहा आपके गुलाम उमर बिन खत्ताब का है। फिर आपने उस्मान को देखा, उस्मान जन्नत में हर नबी का एक रफीक है, मेरा रफीक तू होगा। पर अली पास बैठे थे, उनका हाथ पकड़ा और यूं करीब करके अपने सीने के साथ कर लिया, कहा अली राजी है जन्नत में तेरा घर मेरे घर के सामने होगा, राजी हो? और अली फूट फूट के रो पड़े कि बस यार रसूलुल्लाह मुझे और क्या चाहिए, अगर मेरा घर आपके घर के सामने है तो मुझे और क्या चाहिए, हो गया राजी हो गया। तलहा जुबैर हर नबी के जन्नत में एक खादिम, हर नबी का एक खादिम, मेरे दो खादिम, एक तलहा एक जुबैर। अबू बकर जन्नती, उमर जन्नती, उस्मान जन्नती, अली जन्नती, तलहा जन्नती, जुबैर जन्नती, साद बिन अबी वक़ास जन्नती, अब्दुर्रहमान बिन औफ जन्नती, अबू बैदा बिन जर्राह जन्नती, सईद बिन जैद जन्नती। दस आदमियों को आपने एक सांस में बशारत दी कि ये दस जन्नती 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 जन्नती, जिनको आशरा मुबशरा कहा जाता है, आशरा मुबशरा। बदर वाले ये कौन हैं? मेरे नबी ने कहा अल्लाह कह रहा है बदर वाले जो मर्जी करो मैंने माफ कर दिया। हुदैबिया ये कौन है? لقد رضي الله عن المؤمنين, मैं हुदैबिया में आपके हाथ पर बैत करने वालों से राजी हो गया। बाकी सारे सहाबा कुल्लन वाद अल्लाह الحسنہ, मेरा वादा है मेरे महबूब तेरा कोई सहाबी जहन्नम में नहीं जा सकता, सब जन्नती सब जन्नती। एक जमात तैयार हुई सीने से लगा और अल्लाह के पैगाम को है, है, है। जब अल्लाह के नबी का इंतकाल हुआ तो अरब मुर्तद हो गए, सिर्फ मक्का ताइफ मदीना तीन इस्लाम पे बाकी रहे, बाकी सब ने इस्लाम छोड़ दिया और कांप के रह गया मदीना। 1400 साल में दो आदमियों के बारे में, दो आदमियों के बारे में एक बोल कहा गया जो मैं सुनाने लगा हूं। 1400 साल में सिर्फ दो आदमी, लौला अबू बकर लमा उबिद अल्लाह, अगर अबू बकर ना होते तो दीन मिट जाता, अल्लाह का कोई मानने वाला ना रहता। फिर कोई 200 साल के बाद लौला अहमद लमा उबिद अल्लाह,
अगर अहमद बिन हम्बल ना होते तो अल्लाह का नाम लेने वाला कोई ना बाकी रहता। ये दो आदमियों के बारे में तारीख बोली है, सबके फजाइल हैं, पर ये लफ्ज दो आदमियों को मिला है, एक सिद्दीक को, एक इमाम अहमद बिन हम्बल को। उसके पीछे पूरी तारीख है, अभी मौका नहीं उसके बयान करने का, लेकिन पूरी तारीख है। सौरा अरब मुर्तद हो गया, मदीना हिल के रहे, कांप के रहे। एक सिद्दीक कदम था जिसने मदीने को भी संभाला, ईमान वालों को भी संभाला, और मर्तदीन के सामने भी सीसा पिलाई दीवार बन गए, आखिरी चट्टान बन गए, और हर कुफर की आंधी का रुख फेर दिया। हर इर्तदाद के हमलों का मुंह मोड़कर उन्हें हवा मुंबस्सा कर दिया। एक दफा निकले, फिर दोबारा निकले, तीसरी दफा निकलने लगे तो हज़रत अली ने घोड़े की लगाम पकड़ ली, कशिम सैफ़त वला तुफ़जिना बिनफ़सिक, अगर मैं तुम्हें अल्लाह के नबी का कौल याद दिलाता हूँ जो उहद की जंग में उन्होंने तुम्हें कहा था, वही आज मैं तुम्हें कहता हूँ, अपनी तलवार नीचे कर ले, अपनी मौत से हमें तकलीफ में ना पहुंचा, तू मर गया तो इस्लाम का संभालने वाला कोई ना होगा। तो अबू बकर सिद्दीक ने घोड़े की लगाम छुड़ाई, का अली मेरे बारे में मुझे कोई नसीहत न कर, मैं अपने होते हुए दीन में कमी बर्दाश्त नहीं कर सकता। फिर निकल गए, यहां तक कि इर्तदा एक साल ऐसे घूमी है जंग की चक्की, एक पल चैन नहीं था, लेकिन एक साल में सारे इर्तदाद की आग को ठंडा कर दिया। और फिर एक साल के बाद शाम की तरफ, इराक की तरफ भेजा है सहाबा को अल्लाह का पैगाम दे करके, जाओ अख़वाम आलम को अल्लाह का पैगाम। ये फातह बन के नहीं निकले थे, मुल्क फतह करने नहीं निकले थे, ये अल्लाह का पैगाम लेकर निकले थे। भाइयों, दुनिया में दीन के जिंदा होने का सबब नबियों की मेहनत है, दावत, जिसको सहाबा ने जिंदा किया तो तीन बर आजम में इस्लाम की शक्लें कायम हो गई। फिर उम्मत ने भुला दिया, इतना भुलाया कि भूलना भी भूल गए। मुद्दत हुई सयाद ने छोड़ा भी तो क्या, ताबे परवाज नहीं, राह चमन याद नहीं। तबलीग का काम ऐसा छूटा, दावत निकलने वाले को भी नफा देती है, सुनने वाले को भी नफा देती। सदियों के बाद अल्लाह ने दावत का काम जिंदा किया, और बर्रे सगीर में दावत कभी मिटी नहीं, इनफरादी चलती रही, जब ही तो इस्लाम बाकी है। अगर दावत मिट जाती तो इस्लाम ही मिट जाता, लेकिन दावत का काम चला इनफरादी तौर पर, अल्लाह के नेक बंदे झंडा उठा के चलते रहे। सदियों के बाद दोबारा इस तबलीग का जहन अल्लाह ने जिंदा फरमाया, उस दावत की मेहनत से हर मुसलमान को ये जहन मिला कि हाँ, दुनिया में दीन का फैलाना भी मेरे जिम्मे है और दीन पर चलना भी मेरे जिम्मे है। अभी जहन बना है, अभी अमल से बहुत दूर हैं, अभी जहन बना है, ये भी बहुत बड़ी अचीवमेंट है कि जहन बना है। कुछ तसव्वुर ही नहीं था कि हम अल्लाह को राजी करने के लिए आए हैं, आखिरत हमारी मंजिल है, अल्लाह हमारी मंजिल है, जन्नत हमारा ठिकाना है, दुनिया गुजरगाह है, कौन जानता था। नमाज रोजे तक बस इस्लाम रह गया था, हज उम्र तक इस्लाम रह गया था, और अगले आगे कौमों में जाना बंद हो गया था। ये दावत का काम जिंदा हुआ, अभी तक बड़े मुश्किल से याद दहानी हो रही है। तो शिकारी ने छोटा सा आशियाने से परिंदा अंडे से निकला ही बच्चा उठा लिया और आकर अपने पिंजरे में बंद कर दिया, एक कोठाली में पानी रख दिया, एक कोठाली में उसने दाना रख दिया। उसकी आंख खुली तो उसने पानी और दाना देखा, एक छोटा सा पिंजरा देखा, उसने उसी को अपना आसमान समझा, उसी को अपने फिदा समझा, और दाने और पानी तक जाना अपनी ज़िंदगी की परवाज़ समझा, तो उसी में वो परवान चढ़ के उसी का वो आदि हो गया। एक दिन शिकारी को रहम आया, उसने अगर पिंजरे का दरवाज़ा खोला, कहा बच्चे जा अपनी फिजाओं की तरफ लौट जा, अपने चमन आशियाने की तरफ लौट जा, तो वो परिंदा बड़ी मासूमियत से कहता है, ताबे परवाज नहीं, राह चमन याद नहीं, मुद्दत हुई सयाद ने छोड़ा भी तो क्या, ताबे परवाज नहीं, राह चमन याद नहीं।
मेरे दोस्त, तूने मुझे उस वक्त छोड़ा है जब मैं उड़ना भी भूल चुका हूँ और अपने चमन की राहें भी भूल चुका हूँ, अपने आशियाने को भूल चुका हूँ। बस मुझे इसी दाने पानी पे रहने दे, इसी पिंजरे में फड़ फड़ाने दे, यही मेरी दुनिया है। ये दुकान का पिंजरा, ये फैक्ट्री का पिंजरा, ये वजारत का पिंजरा, ये रोटी का पिंजरा, ये पानी का पिंजरा, ये गाड़ियों के पिंजरे, इनको कहते हैं और निकलो वो कहते हैं ताबे परवाज नहीं, राहे शमन याद नहीं। ये डिग्रियों का पिंजरा, इस तबलीग के जरिए से पुराना सबक याद हो रहा है कि निकलो अल्लाह के पैगाम को लेकर निकलो। इस तबलीग के काम की ये बरकतें जो आप, ये तो एक हमारे शहर का सौरो, सारे गाफिल लोग यहां आके पता नहीं क्या कुछ करते थे। यहां ये जो नक्शा नजर आ रहा है इसके पीछे तबलीग का काम। इस पास मेरा गांव है, मैं तो जमींदार घराने में पैदा हुआ। हमारे गांव में मौलवी साहब कमी होते थे, तबलीग को अल्लाह ने सबब बनाया। और ऐसे दूर दराज इलाकों में ये फिजा आपके सामने बनी हुई है। और मैं अभी 10 मुल्कों का सफर करके आ रहा हूं, हर जगह इस दावत की मेहनत से जो जिंदगियां बदली हैं, लोगों के रुख बदले हैं, औरतों के, मर्दों के, बड़ों के, छोटों के, नापोली दूर दराज का इलाका है, सारा माफिया वहां रहता है, इटली। बयान करके वापस आया, 2 दिन बाद एक फोन आया, पाकिस्तानी शराबें बेच रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं। ये एक फोन आया है, जिन्होंने जो मुझ तक नहीं पहुंच सके वो पता नहीं और अल्लाह कितने पैदा कर चुका होगा। एक फोन आया, मैं रोम से वापस आ रहा हूं पाकिस्तान के लिए, एयरपोर्ट पर फोन आया कि जी मैं मलिक नईम बोल रहा हूं, मेरी जिंदगी बदल गई, मेरी जिंदगी बदल गई। मैं शराब बेचता था, आप बयान करके गए, मैं 2 रातें सो नहीं सका, मैं नहीं सो सका, आखिर मैं अपने जमीर की आवाज को नहीं दबा सका, मैंने सब कुछ तोड़ फोड़ दिया है और मैंने सब खत्म करके तौबा की है। और मुझे यूं लगता है कि मैं नहा के फ्रेश होके बाहर आ गया हूं, मुझे सुकून आ गया, मुझे सुख आ गया है। कहां नापोली? तो भाइयों, ये हमारे तलबा जा रहे हैं अल्लाह के रास्ते में। आपसे भी कहता हूं, ये तबलीग बड़े जमाने के बाद एक खूबसूरत मेहनत मिली है। फिरकावारियत का जहर इसमें कोई नहीं, मसलक का तासुब इसमें कोई नहीं, इस्लाम की मेहनत है, दीन की मेहनत है, उम्मत के तमाम तबकात के लिए। हाथ भी फैले हैं, सीना भी कुशादा है, सबसे गले लगो, सबको गले लगाओ, जुर्म से नफरत करो मुजरिम से नहीं, शराब से नफरत करो शराबी से नहीं, झूठ से नफरत करो झूठे से नहीं, बुराई से नफरत करो बुरे से नहीं, तो तुम्हें बड़े बड़े हीरे मिलेंगे, बड़े बड़े हीरे मिलेंगे। जो गंदगी में पड़े हुए हैं सिर्फ उनको धो के सजाने की जरूरत है। जिस इंसान मर्द औरत के अंदर कलमा है बहुत कीमती है, चाहे कोई स्टेज पे नाच रही है और चाहे कोई जुए का अड्डा चला रहा है, अंदर कहीं ना कहीं अल्लाह की चिप मौजूद है। कोई जाके एक्टिवेट कर दे, कहीं ना कहीं मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाली चिप मौजूद। मेरा अपना कजन था, जवानी में मर गया, सारी जिंदगी पीने पिलाना, उसकी गाड़ी में बैठा था, वो चला रहा था, मैं पास बैठा था, मुझसे कहने का, तारिक भाई मैंने आज तक कभी बैतुल्लाह की तरफ मुंह करके थूका नहीं, मैंने उसको ऐसे देखा। और उसकी नमाज साल में 2, ईद उल फितर, ईद उल बकर, या मैं कभी पकड़ के ले आके, आओ भाई नमाज पढ़ लें बस। लेकिन अंदर में चिप मौजूद है, मुझसे कहने लगा, मैंने कभी बैतुल्लाह की तरफ मुंह करके थूका नहीं, मुझे शर्म आती। मुसलमान को हल्का ना समझो, जो झूठ मूड से भी कहता मैं मुसलमान हूं उसको गले से लगा, तू तो मेरा भाई है। फिर उसके अंदर से निकलेंगे जौहर,
हर एक को रद्द करना, हर एक को रद्द करना, हर एक से नफरत करना। मेरा मुल्क जल गया है नफरतों की आग में, हर शोबे में नफरत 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 नफरत। मेरे नबी ने फरमाया इस्लाम का सबसे मजबूत अमल बताओ, कहा जी नमाज का नहीं, जिहाद नहीं, रोजा नहीं, हज नहीं। अच्छा तो फिर क्या? फरमाया सबसे मजबूत अमल अल्लाह के लिए मोहब्बत। मोहब्बत सीखो, मोहब्बत सीखो, बुरे से बुरा तौबा कर जाएगा, तौबा कर जाएगा। बुरे को बुरा कहने से वो बुराई से नहीं निकल सकता। नशा पिला के गिराना तो सबको आता है, मजा तो तब है कि गिरते को थाम ले सक। लोगों को प्यार दो, नफरत ना करो। प्यार दो, नफरत ना करो। इस उम्मत को ये दावत का काम मिला जो पहले नबियों को मिला, एकदम इनकी तनख्वाह बढ़ गई। एक आदमी 16वें ग्रेड में होता है और तनख्वाह होती, 22वें ग्रेड में होता है और ठाठ वाड होता है, हालांकि दोनों मुलाजिम हैं। पहली उम्मत है भी अहले ईमान, हम भी अहले ईमान, हमें तबलीग का काम मिला और शुक्र अदा करो। जैसा तुम्हारे मुल्क में तबलीग का काम है, पूरी दुनिया में ऐसा काम कहीं नहीं। पूरी दुनिया में कहीं भी 300 पैदल जमातें तबलीग में नहीं चल रही, साल की पैदल जमातें। ये वाहिद मुल्क है जिसमें 300 जमातें हर वक्त एक साल के लिए पैदल चल रही, पैदल चल रही, पैदल चल रही, थक्के भी खा रहे हैं। कितने इलाकों में लोग कहते हैं ये वहाबी हैं, गुस्साख रसूल हैं, मार मार के मस्जिदों से निकाल देते हैं, उनको हड्डियां उनकी तोड़ देते हैं। सिंध के इलाकों में कई दफा हो चुका है, वो फिर भी चल रहे हैं और उनको अल्लाह का पैगाम सुना रहे हैं। ये अजब मेहनत है, अजब मेहनत। अपना किस्सा आपको सुनो। एक दफा हम पैदल चिल्ले में थे, रमजान का महीना था, रोजा रख के चले और चलते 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 लंबा सफर थक गए, जाते ही जाके सो गए। कोई गश्त कोई तालीम, इतना थके थे मैं थोड़ी सी किताब पढ़ के सो गए। थोड़ी देर में खड़खड़ की आवाज आई, मेरी आंख खुल गई तो हमारे अमीर पहले उठे बैठे थे, मैं उठ के बैठा तो कोई 8-10 नौजवान लंबे लंबे कद, किसी के हाथ में छुरा, किसी के हाथ में टोका, किसी के हाथ में कुल्हाड़ी। तो हमारे अमीर पहले उठे बैठे थे, वो थे उर्दू स्पीकिंग, ये हमारे थोड़ा सा आगे की बात है तो हमारी एक ही जुबान थी। भाई तारक जमील, ओ भाई उनको समझाओ भाई ये क्या कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं। मैं कहा अमीर साहब आज कलमा पढ़ो, शहादत आ गई है लग रहा है। मैंने अपनी ठेड़, मैं कहा यार गल तो सुनो, अः तुझे टोके चाहते आ गए हो, पहले साड़ी गल तो सुन लो, साढ़े कोल केड़े कोई हथियार है, पिछे वट छड़े अजे, हे करी गल तो सुनो, असि यहां देखी है। तो जब वो मैंने ठेठ अपनी जुबान बोली तो वो थोड़ा सा यूं हो गए कि ये तो कोई अपना लगता है, तो एक दूसरे को देखने लगे। हाँ भाई है, तो एक ने कहा हाँ ठीक पे आंधे सुनिए तो सही आंधे की है। वो आगे बैठ गए से संभाल के, और मैंने ठेठ अपनी जांगली शुरू कर दी। थोड़ी देर के बाद एक उठा कुल्हाड़ी फेंक गया, दूसरा छुरा फेंक गया, तीसरा टोका फेंक गया। ये आज तोड़ा रोजा अजी वधावना है, हमारे इफ्तारी को वधावना कहते, ये आज तोड़ा रोजा असी वधावना है। मैं कहती आए पहले टोके चाहते क्यों आया, आगे सानू साडे मौलवी है कि ये वाबी इन्हों वट छड़ो सारे। फिर उन्हें हमारी बड़ी पुरतकल्लुफ दावत की, हमें उन्होंने मीठे चावल खिलाए गुड़ वाले, मुझे आज तक याद है। फिर अगली बस्ती जाना था तो हमें छोड़ने के लिए एक मील तक हमारे साथ चले। तो अल्लाह ताला ने इस उम्मत को ये दावत की मेहनत दी तो इनका इनाम बढ़ा दिया। एक आयत आई पानी है, मंजा बिल हसनत फलहु अशरु अम्फालहा, जो एक नेकी करेगा 10 दूंगा, ये है इंटरनेशनल लॉ।
आदम अलैहिस्सलाम से लेकर ईसा अलैहिस्सलाम तक। तो हमारे नबी ने कहा जिद उम्मती, या अल्लाह थोड़ा है मेरी उम्मत को तो ज्यादा दे, उनको तो काम बड़ा मिला है। अच्छा मेरे हबीब, मन दल्लज़ी युक़रिदु अल्लाह क़र्ज़न हसनन फयुज़ाइफ़ लहू अज़ाफ़न कसीरा, कौन है जो मुझे कर्जा दे मैं बढ़ा के कर दूं कई गुना। अदद मालूम नहीं, तो गैर मालूम सी चीज थी। मेरे नबी ने कहा या अल्लाह जिद उम्मती, थोड़ा और ज्यादा फरमा। अल्लाह ने कहा चलो तीसरी बात, مثل الذين ينفقون اموالهم في سبيل الله كمثل حبة انبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم। मेरे हबीब, एक पे 700, एक पे 10 और एक पे 700, कितना फर्क है। पर कुर्बान जाओ अपने नबी पर। उन्होंने फरमाया रब जिद उम्मती, अल्लाह 700 भी ठीक है पर कुछ और ज्यादा हो जाए तो बड़ी चंगी गल है। तो फिर मेरे अल्लाह ने कहा चल मेरे नबी आप हिसाब किताब छोड़ें, इन्नमा युवफ़स्साबिरून अजरहुम बगैर हिसाब, आपकी उम्मत के सबर वालों को बेहिसाब दूंगा, कोई ज़र्ब तकसीम नहीं। अजर बढ़ा दिए गए, अजर बढ़ा दिए गए। दो नमाजों के दरमियान जितने गुनाह किए माफ कर दिए गए। पहली उम्मतों पर ज़कात 100 में 10, हमारी ज़कात 100 में 2.5, अजर ज्यादा। उनकी ज़कात पहाड़ पर रखो जला देगी आग, हमारी ज़कात मालदार से लेकर गरीब को दे दो, कितनी आसानी कर दी। उनका रोज़ा 24 घंटे का, इफ्तारी से इफ्तारी, इफ्तारी से इफ्तारी। हम पर भी ऐसे ही रोज़ा फर्ज हुआ इफ्तारी से इफ्तारी। एक सहाबी हैं कैस बिन सरिमा रजी अल्लाह तआला अन्हु, उन्होंने रोजा रखा। अच्छा वक्त कैसे खत्म होता था, मगरिब के बाद खाया, आंख लग गई एक मिनट भी तो अगला रोजा शुरू हो गया। सूर्य डूबने के बाद अगर आंख लग जाती थी तो टाइम खत्म। ये ऊंट चराने वाले, खेत में काम करने वाले, ये आए बीवी से कहने लगे कोई इफ्तारी है, कहने लगी कोई नहीं लेकिन तू थक हार के आया, मैं तेरे लिए कोई इंतजाम करती हूँ। वो चली गई उनके लिए कोई इफ्तारी ढूंढने, इनकी आंख लग गई, वो उनको देर हो गई, सूरज डूब गया। वो आई, सूरज डूब चुका था तो उनका हाय हलक था या कैस, हरे अरे कैस मारा गया तू। उनकी आंख खुल, क्या क्या हुआ, कहा अगला रोजा शुरू हो गया। कहा अब क्या बनेगा, जोहर की नमाज में तो उनका बुरा हाल, गिर रहे। या रसूल अल्लाह, आपने पूछा कैस क्या हुआ, कह या रसूल अल्लाह मजदूर आदमी हूं, मजदूरी करके आया, आंख लग गई, बीवी को खाना लाने में देर हो गई, अगला रोजा शुरू हो गया, हिम्मत नहीं या रसूल अल्लाह। ओहो ये उम्मत तो नबियों वाले काम वाली उम्मत है, इसके जिम्मे सिर्फ अपने, तुम खुद सोचो अगर हमारे जिम्मे सिर्फ इबादत ही होती तो अरब से बाहर इस्लाम फैला कैसे, नमाज से फैला है, हज उम्र से फैला है, रोजे और जकात से फैला है, अरे तबलीग हुई तो इस्लाम फैला। ओहो चलो मेरे बंदो, मेरे रब का कुलू वश्रबु हत्ता यतबयन लकुमुल खैतुल अबयद मिनल खैतिल अस्वद मिनल फज्र, चलो मेरे बंदो सारी रात तुम्हारे लिए खाना जायज पीना जायज। अच्छा जब रोजा शुरू होता था तो बीवी हराम, दिन में भी हराम रात में भी हराम, तो शुरू में रोजा भी ऐसा था, बीवी दिन में भी हराम रात में, जब इफ्तारी खत्म तो रोजा शुरू हो गया। एक सहाबी आ गया, या रसूलल्लाह मैं तो मारा गया। आपने कहा क्या हुआ, कब मैं रोजे की हालत में बीवी के पास चला गया। हमने कहा अच्छा तो फिर तू गुलाम आजाद कर उसका कफारा। कहा मेरे पास पैसा ही नहीं, मैं कहां से आजाद करूं। कहा फिर तू 60 मिस्कीनों को रोटी खिला। वो कहने लगा मेरी अपनी पूरी नहीं होती, 60 नू कितू खवावा। फिर आपने कहा फिर 60 रोजे रख। वो कहने लगा हे का रोजे आए चंद चाड़े, 60 रोजे मैं की कर। आपने कहा अच्छा भाई बैठ जा तेरा इंतजाम करता हूं। अल्लाह ने उस उम्मत को बड़े लाड दिए हैं, बड़े लाड दिए हैं। इतने में एक अंसारी साहबी है, या रसूल अल्लाह ये सदका है खजूर आप तकसीम फरमाते। हमने कहा भाई वो किधर है। कहा जी बैठा हूं।
कहा ये ले जा और मदीने के 60 गरीब घरों में तकसीम कर दे। कहने लगा या रसूल अल्लाह, अल्लाह की कसम मदीने में मुझसे बड़ा गरीब कोई नहीं, आप मेरा कफारा मुझे दो, मैं आपे खावा। तो आप इतना हंसे कि आपकी दाढ़े नजर आने लगी, आगा चल मौज करता ही नहीं दे, लेकिन ये कानून सिर्फ तेरे लिए बदला और किसी के लिए नहीं बदला। इस उम्मत को तो यूं अल्लाह ने लाड लड़ाए, रात को खाना भी हलाल, बीवी भी हलाल, और अजर बढ़ा दिया। रोजे तो सब पे आए लेकिन उनका रोजा बड़ा सख्त, बोल भी नहीं सकते। इन्नी नज़रतु लिर्रहमान सौमा फलन उकल्लिम अल्यौम इंसिया فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كان أمك بغية فأشارت إليه। रो जिब्रील कह रहे हैं हजरत मरियम से, ये बच्चा ले जा ईसा अलैहिम सलाम। तो लोग कहेंगे ये क्या है, तुम कहना मेरा रोजा है, रोजे में तो हम बोल नहीं सकते, बनू इसराइल का रोजा बोलना भी नहीं, खाना भी नहीं, पीना भी नहीं है। वो सच भी बोलते थे तो उनका रोजा टूट जाता था, तुम झूठ भी बोलो तो नहीं टूटता, खराब हो जाता है, टूटता नहीं। फिर हमें अजब नाम दिया रमजान, रमजान। रमजान को रमजान क्यों कहते हैं? अल्लाह ने रमजान के महीने, रोजे के महीने का नाम अल्लाह ने खुद रखा, बाकी 11 महीनों के नाम अरबों ने रखे और रमज़ान का नाम अल्लाह ने रखा। क्यों? कि रमज़ान का नाम तो कुरान में आ रहा है, मुहर्रम सफ़र रबीउल अव्वल रबीउल थानी जुमादुल उला जुमादुल थानी रजब शाबान शव्वाल ज़ुल क़ादा ज़ुल हज, ये नाम तो कुरान में नहीं है, लेकिन शहर रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िल फ़ीहिल कुरान, रमज़ान कुरान में है और कुरान कायनात के पैदाइश से भी पहले लिखा गया, लोहे महफूज पर लिखा गया। अभी अरबों को छोड़, अभी आदम का वजूद नहीं था और कुरान में शहर और रमजान आ गया था, उसी नाम को अल्लाह ने रोजे के महीने के लिए चुन के रखवाया। एक मुनासबत थी इस वजह से। रमजान कहते हैं जल जाना, रमजान जल जाना, रमादा यार मोदो जलना जलना। तो रमजान को रमजान क्यों कहा? इसमें जलने का माना क्या है? इसमें जलने का माना यह है कि 330 दिन में जो गुनाह किए थे, पहला रोजा रखते ही गुनाहों को अल्लाह जलाने का हुक्म दे देता है, दूसरा रोजा और जल गया, तीसरा रोजा और जल गया, चौथा रोजा और जल गया, पांचवा रोजा और जल गया, 30वें रोजे 330 दिन के सारे गुनाह जला के अल्लाह राख बना के उड़ा देता है। जैसे सोना आग से निकल के पाक कुंदन होता है, ऐसे ही अल्लाह का बंदा बंदी रमजान के बाद पाक कुंदन होके बाहर निकल आता है, इसलिए उसको कहते हैं रमजान। कि अल्लाह इसमें गुनाह जलाता है, गुनाहों को जलाता है। किसी उम्मत को लैलतुल कदर नहीं दी, हमें लैलतुल कदर दी 21, 23, 25, 27, 29, कोई एक रात होगी, 27 फिक्स नहीं, कोई एक होगी, और वो एक रात 1000 महीने की बंदगी से ज्यादा बेहतर। एक आदमी 1000 महीना मुसल्ले पे खड़ा रहे और एक आदमी एक रात जाके गुजार ले तो ये उससे बेहतर, बेहतर है, बराबर नहीं, बेहतर, उससे बेहतर। अल्लाह ने छुपा दी ताकि कोई नाकदरी करे तो अजाब ना आए, छुपाने का मकसद अजाब से बचाना था। लैलतुल कदर हो और इधर नाच गाना हो रहा हो तो अजाब ना उतरता तो और क्या होता। तो अल्लाह ने छुपा दिया ताकि गुनाह कर रहा है तो गफलत में कर रहा है, अल्लाह का कानून हरकत में ना आए, और तलब करने वालों का अजर बढ़ा दिया कि 21 को भी जागा, 23 को भी जागा, 25 को भी जागा, 27 को भी जागा, 29 को भी जागा। और अब तो वैसे ही रमजान की रातें बहुत छोटी होंगी, चंद घंटों में रात खत्म हो जाएगी, तो बड़े मजे हैं। एक रात अगर मिल गई तो 80 साल से ज्यादा की बंदगी का अजर आपके खाते में लिखा गया। पहली उम्मतों को ये रात नहीं मिली, हमें ये रात मिली। इस रात सबकी बख्शिश अल्लाह फरमा देता है, चार आदमी नहीं बख्शे जाते। अभी से तैयारी करो, अभी से तैयारी करो। चार आदमी, शाबान शुरू हो चुका है, चांद नजर आ चुका है, आज आज पांचवी रात है।
चार आदमी शब कदर में भी नहीं बख्शे जाते, चार आदमी शब कदर में भी नहीं बख्शे जाते। मुद्मेनुल खम्र, शराब पीने वाला, शराब का आदि। आकुल वालिदैही है, माँ बाप का नाफरमान, माँ बाप का रब माँ फरमान। कातिउर रहम, रिश्तेदारों से ताल्लुक तोड़ने वाला, रिश्तेदारों से बुरा सलूक करने वाला। अल-मुशाहिन, अल-मुशाहिन, दिल में कीना पालने वाला। कीना, एक होता है बुग़्ज़, ये छोटा दर्जा है, एक है कीना, इससे बड़ा दर्जा है। बुग़्ज़ क्या है? मुझे मौली शौकत से नफरत, ये बुग़्ज़ है। कीना क्या है? कि मैं नफरत भी करता हूं और इससे नुकसान पहुंचाना चाहता हूं, किसी तरह से इसको नुकसान पहुंचाना चाहता हूं, जानी हो, माली हो, इज्जत का हो, इसको नुकसान पहुंचाना चाहता हूं। इसको कहते हैं शाहन और उर्दू में कहते हैं कीना। तो चार आदमी शब कदर में भी नहीं बख्शे जाते, शराब पीने वाला, मां बाप का नाफरमान, रिश्तेदारों से तोड़ने वाला और कीना पालने वाला। तो भाइयों, अभी से तैयारी करो, अगर अल्लाह ना करे इस मजमे में कोई ऐसा हो, अगर कोई है, अल्लाह गफूर रहीम है, इंसान गुनाहगार है, तुम तौबा करो, अल्लाह माफ करेगा, ऐसे झाड़ू फेर देगा कि एक मच्छर के पर के बराबर भी तुम्हारे जिस्म पे गुनाह बाकी नहीं रहेगा। फिर अल्लाह ने हमें तरावी की नमाज दी, जो किसी उम्मत को नहीं दी, हमें दी, हमें दी। हमारे नबी ने 3 दिन पढ़ी, उसके बाद चौथी रात सब बैठे हुए, हत्ता के सहरी का वक्त हो गया, आप नहीं आए। फिर फरमाया सुबह, मैं देख रहा था तुम्हारा शौक और ज़ौक, लेकिन मैं इस डर से नहीं आया कहीं तुम पे वाजिब ना हो जाए, मैं कुर्बान जाऊँ अपने नबी की मोहब्बत और रहमत पर, कि मैं चौथे दिन इसलिए नहीं आया कि तुम पे वाजिब ना हो जाए। अब आपने वो कितनी पढ़ी, उसकी तादाद किसी सही हदीस से मालूम नहीं। एक ज़ईफ हदीस में आता है 20 तरावी पढ़ी आप, लेकिन हजरत उमर का अमल उस तादाद को मुतय्यन करता है। सिद्दीकी दौर में तरावी लोग पढ़ते थे, एक हाफिज के पीछे 10, एक के पीछे 20, एक के पीछे 50, अलग अलग। उमर रज़ी अल्लाह ताला ने सबको जमा किया, उबई बिन काब को इमाम बनाया और 20 तरावी को जारी फरमाया। उस दिन से लेकर आज तक हरमैन 20 तरावी के साथ रोशन है, मुजयन है। चूंकि ये औखी नमाज थी, और ख़ास तौर पर जैसी सहरी हम खाते हैं, पहले पकौड़े, उत्तू समोसे, उत्तू जलेबियाँ, उत्तू कोई कबाब, कोई पीस, उत्तू कोई सेवन अप, ऐसवारी रूह अफजादी तबाही फिरनी, और फिर पड़े होते हैं हूँ तराबियाँ के मैं पढ़िए, तू बंदियाँ तरह खाते आप पे ही पढ़ सकना, खाया ही वैश्यों की तरह। जो इफ्तारी पे तबाही फेरते हैं, सारे रोजे का मकसद ही फौत हो जाता है। रोजे का मकसद है गंदे, एक तो अल्लाह का अमर है, जिस्म के लिए जो रोजे का फायदा है वो जिस्म को जलाना है, गंदे फाजल चीजें जो जमा हो जाती हैं वो भूख और प्यास से जल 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 पूरा जिस्म साफ हो जाता है। लेकिन हम इतना ठोकते हैं इफ्तारी में उसके अंदर, और फिर सहरी पे पराठों की भरमार, वो उल्टा मजीद रमजान में बीमार हो जाते हैं। ईद दी सेवियां खा खा डॉक्टर की मौज बनी होंगी, सारे क्लिनिक भरे पड़े होते। भूखा रखो अपने आप को, भूख से भूख महसूस करो, प्यास महसूस करो, पूरा जिस्म धुल जाएगा, साफ हो जाएगा। अगर कंट्रोल करके खाओ तो तरावी, तरावी चूंकि मशक्कत है तो चलो भाई चेक साइन, क्या तरावी के हर सजदे पे 1500 नेकी लिखी जाएगी, 40 सजदे 60,000 नेकियां, लो तरावी के हर सजदे पर जन्नत में एक घर बनेगा जिसके 60,000 सोने चांदी के दरवाजे होंगे, सुर्ख याकूत का। तरावी के हर सजदे पर जन्नत में एक दरख्त लगेगा जिसके नीचे 100 साल घोड़ा दौड़ सकता है। और आखिरी रात, रोजे की आखिरी रात, अल्लाह ताला अपने फरिश्तों से फरमाएगा, क्या बदला है उस मजदूर का जो काम पूरा कर दे
फरिश्ते कहते हैं अल्लाह उसकी मजदूरी दे दी जाए, का फिर तुम गवाह रहो रात की तरावी और दिन के रोजे के बदले मैंने उम्मत मोहम्मद को माफ कर दिया, इनके सारे गुनाह माफ कर दिए। और ईद की नमाज पर फरिश्ते उतरते हैं, गलियां भर जाती हैं, पुकारते हैं चलो अपने रब की रहमत की तरफ। और अल्लाह कहता है आज जो दुनिया का मांगोगे तुम्हारी मसलत को देखूंगा, जो आखिरत का मांगोगे सब कुछ तुम्हें दूंगा, लेकिन चार आदमियों के बगैर, शराब पीने वाला, माँ बाप का ना फरमा, रिश्तेदारों से तोड़ने वाला, लोगों के बारे में कीना और बुगज पालने वाला, इसके अलावा सब जाओ जाओ जाओ। फिर हमने एतकाफ रखा कि अल्लाह से दोस्त नमाज ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, ये कलमा मारफत है, पहचान पैदा होती है। नमाज से मोहब्बत पैदा होती है, मोहब्बत, और रोजे से इश्क पैदा होता है, क्योंकि भूखा प्यासा रहना आदमी को आशिक बना देता है। आशिक हो मैं इश्क कमावे दिल रखें वांग पहाड़ा हो, सह सह बदियां हजार उलामे कर जाने बाग बहारा हो, मंसूर जाए चुक सूली देते जड़े वाकिफ को इसरारा हो, सजदियां सिर चाई न बाहु तोड़े काफिर कहन हजारा हो, आशिक सोई हकीकी जड़ा कतल माशूक दे मन्ने, सिर न जोड़े ते मुख न मोड़े भवे सौ तलवारा खन्ने, सच्चा इश्क हुसैन अली दबाहु सिर दित्ते ते राज न भन्ने। भूख प्यास आशिक बना देती है। तो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पहचान, नमाज मोहब्बत, रोजा इश्क, और हज दीवानगी। फिर हज क्या है? वो आशिक मुलाकात चाहता है, और आशिक के लिए बन संवरना तो शान इश्क ही नहीं, शान इश्क में दीवानगी ही शान है। लिहाजा कपड़े उतार दे, दो चादरें, टोपी उतार दे, इज्जत की निशानी है, जूता भी उतार दे, पर चलो शायद कांटे चुभे, ऐसा जूता पहन जो बराए नाम जूता हो, सिर्फ तेरे तलवे की हिफाजत करे, ऐसा जूता बराए नाम, खुशबू नहीं लगानी, कंघी नहीं करनी, जुए पड़ जाए नहीं मारने, बीवी को नहीं देखना, बस अब मेरा आशिक बन के आ, तेरे कूचे इस बहाने मुझे दिन से रात करना, कभी इससे बात करना, कभी उससे बात करना, ये तवाफ की हकीकत है। तवाफ भी तो इबादत की शक्ल तो कोई नहीं, इबादत तो ये तो इबादत की शक्ल है, सजदा रुको, और तवाफ में एहराम बांधा हुआ, पुकार रहे हैं, चीख रहे हैं, और चक्कर लगाए जा रहे हैं, चक्कर लगाए जाओ भाई क्या कर रहे हो, ये ढूंढ रहा है उचे कोठे ते चढ़ देखा, उभा देखा, लमा देखा, डठी दिल को देवा टेका, सजन मिल सम के मर पोसा, ये वो है उभा देखा लमा देखा, ख्वाजा गुलाम फरीद। तवाफ क्या है? इश्क की इंतहा है, किधर है मेरा महबूब, किधर है, किधर है, किधर, किधर। जुनैद बगदादी रात को तवाफ कर रहे थे, अंधेरे में एक लड़की तवाफ कर रही थी और शेर पढ़ रही, अबल हुब अन यख्फा वकम कद कतमतुहु इज़ा शद्द शौकी हाम कल्बी बिज़िक्रिही व इन रुमत कुर्ब मिन हबीबी तकर्रबा। मैंने मोहब्बत को बहुत झटका, बड़ा दामन बचाया, बड़ी जान छुड़ाई, पर मोहब्बत ने डेरे डाल दिए, खेमे गाड़ दिए, तनाबें कस दी, मुझे बेबस कर दिया, मैं उसके इश्क में मर गई, मैं उसके इश्क में जीती हूँ मरती हूँ, नजर आता है तो जी उठती हूँ, नहीं नजर आता तो मर जाती हूँ। जुनैद बगदादी जैसा आरिफ बिल्ला धोखा खा गया, वो लड़की कैसी बदतमीज है, बैतुल्ला में क्या कह रही है, तो वो देख के हंस पड़ी, लौलत तुकालम अहजर अन तैब अलवसनी, जुनैद मेरे अशार का मतलब गलत न समझ, जिसके इश्क में तू आया है उसी के इश्क में मैं यहां आई हूं। फिर कहने लगी ये तो बता तू तो किसका तवाफ कर रहा है, जुनैद कहने लगे बैतुल्ला का, तो जोर से हंस पड़ी, यूं आसमान की तरफ निगाह दौड़ाई, कहा मेरे मौला ये तेरे कैसे दीवाने बंदे हैं जो तुझे छोड़कर पत्थरों का तवाफ करते हैं। जुनैद बगदादी गश खा के गिर गए, होश आया तो लड़की जा चुकी थी। कलमे से पहचान,
नमाज से मोहब्बत, रोजे से इश्क और हज में मुलाकात। मुलाकात का सफर है ये पागल। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, जैसे दीवाना चीखता है, चीखो। खुशबू लगाई तो जुर्माना देना पड़ेगा, नाखून काटे तो जुर्माना देना पड़ेगा। इतना मजबूत कर दिया, पूरा इश्क का नक्शा बना दिया। अल अज व सज, चिल्लाना अय्युल हाज अफदल अश्शायस तफिल, या रसूल अल्लाह सबसे बेहतरीन हाजी कौन है? कमेला कुशेला जुएं पड़ी हुई, जो सबसे ज्यादा दीवाना नजर आए वही सबसे बड़ा हाजी है। तो रोजा मोहब्बत को भड़काता है, आग लगाता है, क्योंकि भूख एक आग है, प्यास एक आग है, जो आतिश इश्क को भड़का। आज जैसे आतिश इश्क भड़कती है तो सारा वजूद उसकी लपेट में आता है। रोजा आतिश इश्क है, पर हमारा हमें भूख लगती है। मालदार लोग एसी में पड़े रहते हैं और वैसे ही 60-70% रोजा रखते ही नहीं। अब तो हमारे देहातों में किसी को पता नहीं होता रमजान है, किसी को पता ही नहीं होता। तो शहरों में अल्लाह ताला जजाए दे, जजाए खैर दे पठानों को, सरहद के इलाके में चाहे कोई कितना ही बुरा इंसान है रोजा नहीं छोड़े, रोजा जरूर रखे, रोजा नहीं छोड़ते। अल्लाह उनको जजाए खैर, उनकी औरतें भी, उनके मर्द रोजा नहीं छोड़ते। तो अल्लाह ने उसमें एतकाफ रखा, एक दिन का एतकाफ। ओहो, 10 साल की बेरिया इबादत से अफजल एक दिन का एतकाफ। 3 खंदक जहन्नम से दूरी पर। जो एतकाफ में बैठे उलमा से पूछें जरूर, मैंने एतकाफ वालों में से 80% का एतकाफ टूटते ही देखा है। एमे खेमे लाके बह जाते हैं, पूछते पछते है कोई नहीं, पूछ के बैठना जो बैठे। फिर एक अल्लाह ने रखा मालदार पर कि गरीबों की ईद अच्छी हो जाए, उनको फितर अदा करो, सदका फितर अदा करो। ये क्या है? ये गरीब की रोटी अच्छी हो जाए ईद के दिन, उसके बच्चे भी खुश हो जाएं। हमारे आम तौर पर गंदम के हिसाब से, मैं ये इसलिए बयान कर रहा हूँ कि मेरा दोबारा सफ़र अब इंशाल्लाह ईद पर होगा। अभी जाऊँगा, मेरा यूरोप का सफ़र है, फिर दोबारा सफ़र है 3 मुल्कों का, उसके बाद फिर रमज़ान का सफ़र है। तो अब जिंदगी रही तो ईद पर मुलाकात होगी। तो ये बातें मैं रमज़ान में यहाँ बताया करता हूँ, लेकिन मुझे लगता है रमज़ान में यहाँ नहीं होगा, तो ये सारी बातें मैं आपके सामने अर्ज़ कर रहा हूँ। सदका फितर है, आमतौर पर लोग गंदम के हिसाब से देते हैं, जो आजकल मेरे ख्याल में 80 रुपए बनते हैं। मैं आपको अपने नबी का तरीका बताता हूँ, उस पर दो तो आपको अजर मिलेगा। हमारे नबी देते थे सदका फितर किशमिश का और खजूर का। और किशमिश वो है 3 किलो पूरी, और खजूर आधी है 2 किलो, गंदम और किशमिश है 3 किलो, तो 300 रुपए तकरीबन किलो है किशमिश, जो अच्छी होती। एक आदमी का सदका फितर 1000 के करीब बन जाता। या खजूर के हिसाब से दो तो कम से कम एक आदमी का सदका फितर 300-400 रुपए बन जाता है। तो एक घर में 4 अफराद हों, अगर एक वो किशमिश के हिसाब से दे तो 4000 रुपया जिस घर में जाएगा वो अंदर से दुआ निकलेगी। तो और 4 आदमी 80 के हिसाब तो 320 रुपए, उसका तो शुक्रिया भी नहीं आखन। जब रास्ते में थे तो वो एक फकीर आ गया छोटे से कद का, तो मैंने बेटे से कहा तेरे पास कोई 500 रुपए है? कहने लगा नहीं। निकाला 100 रुपया। मैं कहा पुत्र 100 रुपए नल दुआ नहीं निकलनी, 1000 दे दे। मैंने तो को 1000 दिया तो उसने यूं हाथ खड़े की, और मैं कह वेखी ये 1000 दा लगो या धक्का, ये हाथ 1000 तो बगैर उतर नहीं जा सकते। तो असल तो दुआ मिले अंदर से, दुआ, दुआएं करवाई नहीं जाती, दुआएं ली जाती हैं। हजरत अभी दुआ करो, हजरत अभी हाथ उठाओ, भावें हजरत का दिल होवे ना होवे, हुने हाथ अचाओ। हुन तो वो दी नहीं सुनी होनी, तेरी की तो सुनी, क्योंकि दुआ तो अंदर की कैफियत का नाम है, अल्फाज का नाम दुआ नहीं है। और ये सरहद में तो पठान सर चढ़ जाते हैं, दुआ कवा दुआ कवा, अभी हाथ उठाओ। और मैंने वहां देखा वहां रिवाज, चल हो गई दुआ। जो अल्लाह से मजाक है, दुआ तो फरियाद को कहते, फरियाद फरियाद।
फरियाद करना सीख लो तुम्हारी सब सुने। तो सदका फितर दो किशमिश के हिसाब से तो गरीब की दुआ लगेगी। नहीं दिल करता चलो गंदम और खजूर के हिसाब से दे दो, ज्यादा ही दिल घबराता है पैसा देने में, चलो खजूर के गंदम के हिसाब से तो दो, गंदम के हिसाब से तो दो। और ये अल्लाह के रास्ते में जा रहे हैं, देखो सारी आसमानी किताबें रमजान में उतरी, यकम रमजान को इब्राहिम अलैहिस्सलाम पे सहीफे उतरे, दो रमजान को ईसा अलैहिस्सलाम पर, मूसा अलैहिस्सलाम पर तौरात उतरी, छह रमजान को दाऊद अलैहिस्सलाम पर जबूर उतरी, बारह रमजान को या अठारह को ईसा अलैहिस्सलाम पर इंजील उतरी, और 21 रमजान को एक रिवायत के मुताबिक अल्लाह के नबी पर कुरान उतरा। सारा आसमानी इल्म रमजान में आया है, रमजान में। और रमजान से वही का सिलसिला शुरू हुआ और दावत का सिलसिला शुरू हुआ। तो आप अल्लाह के रास्ते में जा रहे हो, आपका रमजान घर में सारी रात नफल पढ़ने वाले, सारा दिन मुसल्ले पे बैठने वालों से भी आपका रमजान कीमती गुजरेगा, कि आपके सोने पर भी वो अजर है जो घर में नफल पढ़ने वाले को भी नहीं मिल सकता। उम्मत को दावत का काम मिला तो इसके आमाल की ताकत बढ़ा दी गई, इसके आमाल का अजर बढ़ा दिया गया। तो भाइयों अभी शाबान है, तो शाबान में भी एक रात हमें मिली है, हाँ याद आ गया, 15 शाबान की रात। हमारे नबी शाबान में रोजे बहुत रखते थे। हम आयशा ने पूछा आप इतने रोजे क्यों रखते हैं, क्या इसमें एक रात है जिसमें अमल अल्लाह की बारगाह में पेश किया जाता है, मैं चाहता हूं जब मेरा अमल पेश हो मैं रोजे से हूं। 15 शाबान की रात जिस दिन ऐलान होता है, आए होए होए, वैसे तो अल्लाह को सब कुछ लिखा हुआ है लेकिन फरिश्तों में ऐलान 15 शाबान को होता है, ये होगा, ये होगा, ये मर जाएंगे, तो ऊपर उनका नाम मुर्दों की फहरिस्त में होता है, नीचे वो जिंदा होते हैं। फरिश्ते उनको देख के हंसते हैं कि कैसा बेवकूफ है, ऊपर मौत के फैसले हैं, यहाँ लड़ाइयाँ कर रहा है, झगड़े कर रहा है, सूद खा रहा है, रिश्वत ले रहा है, जिना कर रहा है, झूठ बोल रहा है, जुए खेल रहा है, कत्ल कर रहा है, डाके डाल रहा है, ऊपर मौत का फैसला हो चुका है। तो एक 15 शाबान की रात इसका रोजा रखते थे, उसके लिए कोई मखसूस इबादत को नहीं। हमारे पंजाब में, हमारे पाकिस्तान में बहुत अजीब व गरीब, लेकिन बहरहाल जो भी इबादत करो जितनी करो ठीक है, लेकिन कोई मखसूस इबादत अल्लाह के नबी की तरफ से मनकूल कोई नहीं, रात जरूर है। और इस रात भी, इस रात भी मेरे नबी ने फरमाया अल्लाह 15 शाबान की रात अपने बंदों पे नजर दौड़ाता है, दो के सिवा सबके लिए माफी का ऐलान करता है, एक मुशरिक और एक कीना पालने वाला, जो मैं पहले बयान कर चुका हूं, एक मुशरिक और एक कीना पालने वाला, यानी किसी को नुकसान पहुंचाने के मंसूबे बनाने वाला का, इन दो के अलावा अल्लाह ताला बाकी सबको माफ करता है। और अल्लाह के अल्लाह मुबारक लना फी रजब व शाबान, या अल्लाह हमारे रजब और शाबान में बरकत अता फरमा, व बल्लगना इला रमजान, और रमजान हमें नसीब फरमा, ये अल्लाह का नबी दुआएं मांगना शुरू फरमाया दिया करते थे। तो मेरे भाइयों ये हमारे बच्चे जा रहे हैं अल्लाह के रास्ते में दो दिन के बाद, आप भी इनके साथ निकलने का निज़ाम बना लो। तो जो भाई इनके साथ जाने के लिए तैयार हैं वो ज़रा खड़े हो के दीदार तो करो, कौन तैयार है इनके साथ जाने के लिए भाई, जैसे इलाके से भी आए, जहाँ से भी आए हो ज़रा खड़े हो के दीदार करा दो, नाम नहीं लिखेंगे टाइम ज़्यादा हो गया है, दीदार करा दो भाई। हमारे अभी तलबा ने जाना भी है इंशाल्लाह, मेहनत ना, नाम ना लिखो, बस अल्लाह ने इनके नाम लिख लिए हैं, हमने खाली दीदार करना था, इतनी तश्कील काफ़ी है। माशाल्लाह माशाल्लाह, तशरीफ रखें भाई। शाबान का बाबरकत महीना चल रहा है, 15 शाबान की रात में 10 दिन बाकी हैं, उसका रोज़ा मसनून है और एक साल के गुनाह के माफ़ होने की उसमें खुशखबरी भी है,
जो 15 शाबान का रोज़ा रखे तो अल्लाह उसके एक साल के गुनाह माफ़ फरमा देते हैं, उस साल अमल अल्लाह की बारगाह में पेश होते हैं। तो भाइयों, अब माशाल्लाह अक्सर नौजवानों का मजमा नज़र आ रहे हो, एक मैं ये गुजारिश करूँगा कि इस मजलिस के उठने से पहले पहले अल्लाह से भी सुलह कर लो, जिसको तौबा कहते हैं, और आपस में भी सुलह कर लो, आपस में भी। अगर किसी से लड़े हुए हो, किसी का कीना बोगज़ है, माफ़ करके गले लग जाओ, माफ़ करो। ख़ास तौर पर खामिंद बीवी लड़ पड़े, हो जाती है लड़ाई, अगर वो सुलह कर लें तो अल्लाह खुश होकर उनके पिछले सारे गुनाह माफ़ कर देते। खामिंद बीवी की सुलह अल्लाह को इतनी पसंद। भाई भाई लड़े हुए, दोस्त लड़े हुए, रिश्तेदार हो, सुलह करो, माफ़ करो। और अल्लाह पाक से कोई, अल्लाह और बंदे के दरमियान कोई गड़बड़ है, वो भी अल्लाह से माफ़ी मांगो। तो इंशाल्लाह मेरा अल्लाह बड़ा गफूर रहीम है, इधर हम तौबा करेंगे, इधर वो माफ़ करेगा। अल्लाह को तौबा है बड़ी पसंद, और अल्लाह का शुक्र है ना उम्र की कैद है ना अदद की कैद। 900 चूहे खा के बिल्ली हज को चली, हमारा मुहावरा है। तो मैं कहता हूँ तो किधर जाए, मंदिर जावे, हज पे ही जाना है, और कहाँ जाना है ना, कहीं जहाँ में अमां मिली, जो अमां मिली तो कहाँ मिली, मेरे जुर्म खाना खराब को तेरे अफ़ बंदा नवाज में, वहीं तो जाना है, और कहाँ जाना है। तो भाइयों, मैं आपसे गुजारिश करता हूँ, तौबा कर लो, नियत करते हो, नियत करते हो, इंशाल्लाह आपके सब माफ़ हो जाएंगे। अगर फिर दोबारा हो जाए तो डरो नहीं, फिर करना, फिर माफ़ हो जाएगा। मेरा नबी ने फरमाया दिन में 70 दफ़ा तौबा तोड़े, लेकिन तौबा कर ले तो अल्लाह उसे खुशी से माफ़ करेगा। ये दिल में ना आए कि ऐसी तौबा का कोई फ़ायदा नहीं, लोगों के फतवे ना सुनना, हमारे यहाँ दीन से बहुत बेखबरी, बहुत बेखबरी है। एक हमारे यहाँ फतवा बड़ा सस्ता है, एक नुस्खा बड़ा सस्ता है। जिसके सामने कोई बीमारी जिक्र करो, कोई नुस्खा थप देवेगा तड़ो, जिसके सामने कोई बात करो, फतवा जड़ देगा। मुफ्ती बनते बनते उम्रें गुजर जाती हैं और फिर वो एहतियात बरतते हैं, इतने हर बंदा मुफ्ती। तो भाई डरना नहीं, अगर गुनाह हो जाए फिर तौबा करना, फिर माफ़ हो जाएगा, फिर हो जाए फिर तौबा करना, फिर माफ़ हो जाएगा, मरते दम तक तौबा करते रहना। किसी दरमियाने वक्फे में मौत आई तो काम बन जाएगा। करते हो, कहो या अल्लाह मेरी तौबा, फिर कहो या अल्लाह मेरी तौबा, फिर कहो या अल्लाह मेरी तौबा। इंशाल्लाह अगर आपने पक्की की है तो आपको मुबारक हो, सब माफ़ हो। आप सारा मजमा ऐसे बैठे हो जैसे अभी माँ के पेट से जन्म लिया, कितनी मज़े की बात है कि सारे गुनाह माफ़ हो गए, अल्लाह राज़ी भी हो गया, अल्लाह खुश भी हो गया। और भाई आप जहाँ जहाँ से आए हो, महीने में 3 दिन ज़रूर तबलीग में लगाया करो, एक फ़र्ज़ नमाज ना छोड़ो। अपनी ज़िंदगी से 3 काम निकाल दो, एक जुल्म, एक झूठ, एक धोखा, 3 काम निकाल दो। जुल्म निकाल दो, झूठ निकाल दो, धोखा निकाल दो। हमारे अवाम भी जालिम है, अदालतों में जाके देखो कितने झूठे मुकदमे चल रहे हैं। तो कोई सियासतदान नहीं है, कोई वजीर नहीं है, आम लोगों ने, देहातियों ने झूठे मुकदमे, झूठी गवाहियां, खुद उंगलियां तोड़ के जेली डॉक्टरी सर्टिफिकेट बनवा के आ जाते। अपनी जिंदगी से झूठ निकाल दो, जुल्म निकाल दो, धोखा निकाल दो, 3 चीजें दाखिल कर दो। इंसाफ को डाल लो, सच्चाई को डाल लो, दयानतदारी को डाल लो। दुनिया और आखिरत की इज्जतों का जिम्मेदार है अल्लाह का हबीब। फराइज की पाबंदी करो, कबीरा गुनाहों से बचो, हो जाए तौबा करो। माँ बाप जिंदा हैं, राजी करो, बीवी के साथ हुस्न सलूक करो, बच्चों को हलाल खिलाओ, हराम ना खिलाओ, झूठ का, रिश्वत का, बद्यांती का, ख्यानत का, मिलावट का पैसा ना खिलाओ, ये जहर है जो बच्चों के अंदर जा रहा है। हलाल खिलाओ, मुतमैन हो जाओ, अल्लाह इन्हें पालेगा, इन्हें संभालेगा। और जहां जहां से आए हो, महीने में 3 दिन तबलीग में लगाते रहना, ठीक है, करोगे नियत, फिर जब अल्लाह हिम्मत दे 4 महीने भी लगा लेना, चिल्ला भी लगा लेना, दुरूद शरीफ पढ़ो, अल्लाहुम्म लकल हम्दु कमा अंत अहलुहु, अल्लाहुम्म लकल हम्दु कमा अंत अहलुहु, फसल्ली अला मुहम्मदिन कमा अंत अहलुहु, वफ़ल बिना मा अंत अहलुहु, इन्नक अहलु तक्वा व अहलुल मग़फिरा, या अव्वल अल अव्वलीन, या आखिर अल आखिरीन, या ذا القوة المتين, या राहिम अल मसाकीन,
يا أرحم الراحمين يا غياث المستغيثين يا خير الفاصلين يا خير الفاتحين يا خير الرازقين يا خير الناصرين يا أحكم الحاكمين يا أحكم الحاكمين يا رحيم كل صريخ يا رحيم كل صريخ يا رحيم كل صريخ وغياثه ومعاذه وغياثه ومعاذه يا رحيم كل صريخ وغياثه ومعاذه يا رحيم كل صريخ وغياثه ومعاذه اے میرے رب اے زمین آسمان کے رب اے کل کائنات کے رب اے امت محمد کے رب اے عرب و عجم کے رب اے مشرق اور مومن کے رب اے کالے اور گورے کے رب اے عرش اور فرش کے رب اے بے نیاز اللہ اے صمد اللہ اے قادر اللہ اے مقتدر اللہ اے مہیمن اللہ اے عزیز و جبار و متکبر اللہ اے وہ رب جس کی ذات کو زوال نہیں جو ہر ذوق سے پاک ہے ہر عیب سے پاک ہے ہم تیرے محبوب کے امتی دکھوں میں گھرے ہوئے مصیبتوں میں گھرے ہوئے امراض میں گھرے ہوئے خوف میں گھرے ہوئے مصائب میں گھرے ہوئے چاروں طرف جائے پناہ نہیں ہے تیرے سوا کوئی پناہ گاہ نہیں ہے تیرے سوا کوئی پناہ گاہ نہیں ہے سارا عالم ہمارے لیے خوف کی جگہ بن گیا ہے ہم تیری پناہ میں آنا چاہتے ہیں ہمیں اپنی پناہ میں لے لے میرے مولا ہمیں اپنی پناہ میں لے لے میرے مولا اے ہمارے رب اے ہمارے مولا ہماری جھولی میں کوئی ایسا عمل نہیں جو تجھے دکھا کے ہم اس کی طفیل تجھ سے تیری رحمت کا سوال کریں ہم وہ فقیر ہیں جن کے ہاتھ بھی خالی ہیں جھولی بھی پھٹی ہے کشکول بھی ٹوٹا ہے تیری رحمت کے طفیل مانگتے ہیں تیرے محبوب کے آنسوؤں کے طفیل مانگتے ہیں جو امت پر زوال آیا ہے جو دکھ درد کی کہانیاں آج لکھی جا رہی ہیں دو صدیاں گزر گئی ہیں رات ڈھلنے کا نام نہیں لے رہی ہے ہر رات کی سویر آ جاتی ہے تو لے آتا ہے پر مولا 22 دسمبر کی رات سب سے لمبی رات ہوتی ہے اس کے بعد پھر بھی سورج نکل آتا ہے میرے مولا تیرے حبیب کی امت پر جو آئی ہوئی رات ہے اسے 200 سال ہو چکے ہیں یہ ختم ہونے کا نام نہیں لے رہی اس میں ہماری نسلیں بیت گئیں ہماری نسلیں کٹ مریں اے میرے مولا اب تو اپنی رحمت کا دروازہ کھول دے اپنی مدد کا دروازہ کھول دے اور خاص طور پر میرے ملک پہ رحم فرما دے یا اللہ تو نے اس ملک میں ہمیں جنم دیا اس کی مٹی میں ہم نے آنکھ کھولی اس کی محبت ہمارے دل میں تو نے اتاری اے میرے رب نبیوں نے بھی اپنے دیس سے پیار کیا اور تیرا محبوب جس کے دل میں تیری محبت کے سوا کچھ نہ تھا جب انہوں نے مکے کو چھوڑا تھا غار ثور پر کھڑے تھے آپ نے مکے کی طرف دیکھ کے فرمایا تھا اے مکہ تو مجھے بہت پیارا ہے میری قوم نہ نکالتی میں تمہیں چھوڑ کے کبھی نہ جاتا جب مدینے کو اپنا گھر بنایا تو مدینے کے لیے دعا کی کہ یا اللہ جیسے تو نے ابراہیم کی دعا پر مکے میں برکتیں اتاری میری دعا پر مدینے کی برکتیں دگنی فرما دے اور آپ نے دعا کی کہ یا اللہ جو مدینے والوں کو ڈرائے تو اسے تباہ و برباد کر دے اے میرے رب یہ ہمارا دیس ہے اور تو نے ہمیں اپنے فضل سے دیا رمضان کی مبارک رات میں دیا کوئی دیس رمضان میں وجود میں نہیں آیا اسلامی یہ رمضان میں تو نے وجود بخشا 14 صدی میں 2 ریاستیں تو نے دین کے نام پہ تشکیل دیں ایک مدینے کی ریاست اور ایک اس دیس کی ریاست اس کا نام بھی تو نے بڑا خوبصورت رکھوایا میرا یہ دیس زخمی ہے ہمیں غیروں سے گلہ نہیں ہے میرے مولا آج اپنوں کے ہاتھوں میں دوری دھار کے خنجر ہیں اپنے ہی اپنوں کی عزتیں بھی لوٹ رہے ہیں جان سے بھی کھیل رہے ہیں خون سے بھی کھیل رہے ہیں چھوٹے چھوٹے معصوم بچے ذبح ہو رہے ہیں لاشیں گلیوں میں پڑی ہوتی ہیں اے کریم اللہ اے مہربان اللہ ہم تو بے بس ہیں تو بے بس نہیں ہے ہم تو لاچار ہیں تو لاچار نہیں ہے
तुझे उस बुढ़िया की दुआ का वास्ता देता हूँ जो तेरे नबी ने हमें सुनाई हदीस कि एक बुढ़िया बनी इसराइल की, उसका झोंपड़ा बादशाह ने गिरा दिया, उसके महल के सामने पड़ता था, बुढ़िया मौजूद नहीं थी। वो वापस आई, उसने देखा उसका घर गिरा पड़ा था। उसने कहा मेरा घर किसने गिराया है? लोगों ने कहा इस बादशाह के हुक्म से गिरा दिया गया है। उसने वहीं हाथ उठाकर तुम्हें कहा था, ए मेरे रब, मैं तो मौजूद नहीं, तू तो मौजूद था, हाय हाय, ए मैं तो मौजूद नहीं थी, तू तो मौजूद था, ए मेरे रब, तूने बादशाह को महल समेत जमीन में धसा दिया था, ए मेरे रब, अब मजबूर है, तू तो मजबूर नहीं है, हम बेबस हैं, तू तो बेबस नहीं है, हम बेचारे हो गए, तू तो या अल्लाह चारा घर है, फिरौनों की गर्दनें तेरे हाथ में है, जालिमों जब्बारों की गर्दनें तेरे हाथ में है, ए मेरे रब, तू आ जाना, तू कब आएगा या अल्लाह, तू कब आएगा मेरे रब, कब आएगा? हर शहर में लाशें तड़पते हैं, ये मेरा देश क्या देश है, मजलूम को इंसाफ नहीं मिलता, जालिम की गिरफ्त कोई नहीं, ऐ मेरे रब, मेरी तो अदा भी खून खार है, फिर मजलूम कहाँ जाएंगे मेरे बारे, ऐ मेरे रब, हमें ना हुक्मरानों से कोई उम्मीद है ना गिला है, ना हमें ताकतवरों से कोई उम्मीद है ना गिला है, न फौज पुलिस से कोई उम्मीद है ना गिला है, हमारे भाई हैं हमारे जैसे हैं, हमने खुद अपने आप को बर्बाद किया है, हम तेरे आगे फरियाद करते हैं, बलब रसी द जानम तू बया, तू बया कि जिंदा, बलब रसी द जानम, बलब रसी द जानम तू बया, तू आ जाना कि जिंदा मानम, अभी हम जिंदा हैं, सजा के मन न मानम, बच्चे कार खाया, ये मेरे रब, माफ कर देना, बेबसी में बेचारगी में बेअदबी के जुमले भी निकल जाते हैं, लेकिन हम दीवाने हैं, दुखों ने दीवाना कर दिया है, दीवाने पर तो दुनिया की हुकूमत भी कानून नहीं लगाती, आज तेरा हबीब होता कितना रोता मेरे अल्लाह, एक चोर के हाथ कटने पे आंसू बहाए थे, आज उनकी उम्मत के मासूम बच्चों के गले काट रहे हैं मेरे माले, चंद पैसों पे बच्चे उठ जाते हैं, जबाओ के वापस आ जाते हैं, तू कहो आ जाना या अल्लाह, सारी दुनिया का बातिल ताना देता है, किधर है तुम्हारा रब, किधर है तुम्हारा रब, हम तेरे घर आए बैठे हैं तुझे बुला, बच्चा गली में मार खा के अब्बा की उंगली पकड़ता है, चल मुझे लड़कों ने मारा है, बूढ़ा भी हो गरीब भी हो, एक दफा तो गली में आता है, मेरे पुत्र नु कह मारे, आज तेरे हबीब की उम्मत बड़ी बेबस, गैर तो गैर है, अपने ही एक दूसरे के सीने में खंजर उतार रहे हैं, छोटी छोटी बातों पर खून ही खून है, खून ही खून है, आजा, ये मुल्क तो तेरे नाम पे मिला था, यहाँ नंगे नाच हो रहे हैं, यहाँ जाम छलकते हैं, घुंघरू छलकते हैं, तेरा नाम लेना जुर्म बनता जा रहा है, ये पाकिस्तान तूने इसलिए तो 6 लाख ने इसलिए तो जाने नहीं कुर्बान की थी, यहाँ जिना के अड्डे चले, जुल्म सितम की काली रात छा जाए, ए रब क्या करें, बच्चा रोने के सिवा कुछ नहीं कर सकता, और कभी कभी कहता है अम्मा हुण तो रो रो थक गया, हुण तो मर जा, अम्मी मेरे मौला रो रो थक गए, अब तो मान जा या अल्लाह, आ जाना, हमारी
हमें इब्तला से निकाल ले, हमें दुखों से निकाल, तेरी मिन्नत करते हैं। इस मस्जिद के फरिश्तों, ईदगाह मस्जिद के फरिश्तों, हमारे साथ आज रो दो, आओ मिल कर रोए। हमें पता है तुम बहुत ज्यादा बैठे हो, आसमान तक तुम्हारा हल्का मौजूद है, तुम तो मासूम पाक हो, हमारे रोने के साथ तुम भी आंसू बहाओ। आओ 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 आज उम्मत मोहम्मद पर बैन करें, अल्लाह से रो रो कर मांगे, उसको मनाएं। अभी तुम वापस जाओगे, अल्लाह तुमसे पूछेगा कहाँ से आए हो, बताना तो लंबा ईदगाह से आए हैं, पूछेगा मेरे बंदों को कैसा छोड़ के आए, बताना रोता छोड़ के आए थे, आंसू बहाता छोड़ के आए थे। मेरे रब तू देख रहा है सब कुछ, ये तो हमारे लाड हैं तुझसे, पर तेरे नबी ने बताया ये सब कुछ होता है, ये फरिश्ते आएंगे तेरे पास, तू पूछेगा। हमारा रब हमें मना दो, हमारा रब हमें मना, हमारी झोली खाली है मेरे अल्लाह, इसमें अमल कोई नहीं है, क्या पेश कर, हम सौदा लेने आए हैं, जेब में पैसा कोई नहीं, हम मंडी में तो आ गए हैं, हाथ खाली है, एक तेरा ही बाजार है जहाँ मुफ्त भी सौदा मिल जाता है, खोटा सिक्का भी कबूल हो जाता है, कि तू सत्तार है, पर्दे रखने वाला है, ओ मेरे अल्लाह, मोहम्मद मुस्तफा के अल्लाह, ओ इब्राहिम खलील के अल्लाह, ओ सिद्दीक फारूक के अल्लाह, उस्मान अली के अल्लाह, हसन और हुसैन के अल्लाह, ऐ मेरे रब, ऐ मेरे आका, पूरी उम्मत पर रहम कर दे, पूरे मेरे मुल्क पर रहम कर दे, 7 अरब इंसान तेरे बंदे हैं, कुफर पे जा रहे हैं, रहम रहम मेरे आका, ईमान की हवा चला दे, आद और समूद की सुन्नत जिंदा ना फरमा, कौम यूनस की सुन्नत जिंदा फरमा, सबको हिदायत दे दे, सबको हिदायत दे दे, सबको हिदायत दे दे। और जो तेरी नजर में फिरौन है, उनके सीनों में भेड़ियों के दिल हैं, उनके दांत शेर की तरह नोकीले हैं, उनके पंजे आईनी हैं और उनके लिए तौबा नहीं है, तुझे तेरी कुदरत का वास्ता, गैरत का वास्ता, ताकत का वास्ता, तुझे तेरी जब्बारी का वास्ता, उन पे हाथ डाल, उन पे हाथ डाल, उन पे हाथ डाल दे, डाल दे, डाल दे मेरे मौला, अपनी धरती को जुल्म सितम से पाक कर दे, पाक कर दे, आजा हमारा बन जा, हमें अपना बना ले, हमारा बन जा, हमें अपना बना ले। इस रोते मजमे में कोई आंसू पसंद आया हो तो सबको कबूल कर, हमारी फरियाद सुन ले। मैं तो मिंबर पे बैठा हूँ, मुझे पता है, मुझे नहीं पता मेरा ये रोना तेरे लिए है या दिखावे के लिए है, पर ये अंधेरे में जो घुटनों में सर दे के रो रहा है, ये किसे दिखा रहा है, ये तो तेरे लिए ही रो रहा है, तेरे ही आगे रो रहा है, इतने मजमे का पानी बह रहा है, कोई आंसू तो पसंद कर, कोई आह तो पसंद कर, साज खामोश है, फरियाद से मामूर हैं हम, मेरे मौला, मेरे मौला, मेरे मौला, हमारी दुनिया भी सुखी कर, हमारी आखरत भी सुखी फरमा, हमारी दुनिया भी खूबसूरत कर दे, आखरत भी खूबसूरत कर दे, मेरे देश को अमन का गहवारा बना दे, हमारे रास्ते पर अमन नहीं है, ना रातों में अमन है, ना दिन में अमन है, छोटे से मोबाइल पे कत्ल करके चले जाते हैं, ऐसे भेड़ियों से मेरा देश पाक कर देना, कर देना यार, कर देना यार, आज हाँ तो कर दे, आज हाँ तो कर दे। ये नौजवान तेरी राहों में निकल रहे हैं, ये वो नौजवान है जिन्होंने सारा साल तेरे नाम पे इस चार दीवारी में वक्त गुजारा, अब घर जाने की बजाय तेरी राहों में जा रहे हैं, इनकी जवानियों के तुफैल जो तेरे इल्म पे लग रही, तेरे दीन पे लग रही, उलमा ये बूढ़े सफेद दाढ़ियों वाले, या अल्लाह ये सारा सौदा तेरे आगे पेश किया है, किसी की तुफैल करम कर दे,
मेरे उम्मत में, मेरे मुल्क में लगी हुई आग बुझा दे, नफरत की आग बुझा दे, नफरत की आग बुझा दे, नफरत की आग बुझा दे। हमें नेक लोगों के हवाले फरमा, बद्दांतों ने मेरा देश लूट लिया, बद्दांतों ने मेरा देश लूट लिया है, हमारी बेटियों को नंगे सर कर दिया है, हमारे घरों के चिराग बुझा दिए, हमारे गरीब के घर में रोटी नहीं पकती है, हमें दयानतदार लोगों के हवाले फरमा, हमें बद्दयानत खा गए, हमें जालिम खा गए, हमें नेकों के हवाले फरमा। हुकूमत तो तेरे हाथ में, तू जिसके हाथ में कलम पकड़ाता है, जिसके सर पे ताज रखता है, वही तख्त पे बैठता है, ना कोई इलेक्शन से आता है, ना कोई पैसे से आता है, तू दे देना नेक लोगों के हाथ में। ताजर सुदागर जिन्होंने मुल्क बेच दिया अपने चंद सिक्कों के पीछे, इज्जतें नीलाम कर दी चंद सिक्कों के पीछे, हमें ऐसे धोखेबाज व्यापारियों से बचा, हमें इंसानियत का दर्द रखने वो अबू बकर जैसा दे दे, जिसने उमर के सीने में थप्पड़ मारा था, दीन हुआ मेरे होते हुए दीन में, उमर कुफर में तरेर बनता था, इस्लाम में बुजदिल बन गया है, तू भी मुझे छोड़ गया, चला जा, मेरे होते हुए दीन में कमी नहीं आ सकती, कोई अबू बकर कोई उमर जैसे जो मजलूम की फरियाद पर नंगे पांव बाहर आ जाता था, या लब्बई का से मदीना गूंज उठता था, वाह उमरा पर आवाज आती थी, या लब्बई का उमर हाजिर है, उमर हाजिर है, जो मस्जिद में बैठ के रो रहा है, लोग पूछ रहे हैं क्यों रोते हो अमीरुल मोमिनीन, वो कहता है दजला के किनारे कुत्ता प्यासा मरा तो उमर पूछा जाएगा, हमारे तो मासूम बच्चे भूखे प्यासे मर रहे हैं, इन बेड़ियों के हवाले तूने किया है, बोला खूगरे हम्द से थोड़ा सा गिला भी सुन ले, ए मेरे रब तौबा हम तुझसे गिला करें, तौबा हम तुझसे गिला करें, तौबा हम तुझसे गिला करें, जो कुछ है हमारे गुनाहों की सजा है, हम इससे भी ज्यादा के हकदार हैं, लेकिन हम तेरा रहम मांगते हैं, तेरा अदल नहीं मांगते, तेरा इंसाफ नहीं मांगते, तेरा अदल मांगते हैं, कोई उम्र जैसा दे दे, जो रातों को जागे रियाया को सुलाए, कोई उस्मान जैसा दे दे, मेरा देश बेहयाई की लपेट में है, हया गुम हो गया है, हया गुम हो गया है, हमारी बच्चियों ने घुंघरू बांध लिए, कपड़े उतार दिए, हमारे नौजवानों के हाथों में गिटार आ गए, जाम आ गए, कोई उमर उस्मान जैसा दे दे, जो सबको हया की चादर पहना दे, सबको हया सिखा दे, जहालत का अंधेर एक अंधेरा है, अंधेरी रात है, कोई अली जैसा इल्म का सूरज दे दे, जो सबके सीनों को इल्म से रोशन कर दे, रोशन कर दे, रोशन कर दे, आपस में टूट टूट के मर गए, लड़ लड़ के मर गए, कोई हसन जैसा दे दे, जो सबको जोड़ दे, जो सबको जोड़ दे, जो सबको जोड़ दे, ऐ मेरे रब अपनी औकात से बढ़ के मांगा है, तेरी हस्ती के सामने तो जरा भी नहीं मांगा, हाँ अपनी हैसियत से बढ़ के मांगा है, पर तू खुद कहता है जब मांगो तो अपने आप को सामने न रखा करो, मेरी जात शान को सामने रखो, तो हमने तेरी शान को सामने रख के मांगा है, तू दे दे तेरा कर्म होगा, तुम ना दे हम फिर भी तेरे दर पे बैठे हैं मेरे मौला, कहीं से मिलेगा, दे दे शिफा, दे दे सुख, दे दे सेहत, दे दे तंग दस्तियां दूर कर दे, नफरतें दूर कर दे, सूदी निजाम तोड़ दे, इस्लामी तिजारत को जिंदा फरमा, इस्लामी निजाम को जिंदा फरमा, या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह, जो ईमान पे चले गए उनके दर्जे बुलंद फरमा, उनकी कब्रें ठंडी फरमा,
जब हम जा रहे हो तो तू हमें मिल के खुश हो रहा हो, हम तुम्हें मिल के खुश हो रहे हो, हमें मूजी मर्जों से बचा, दुखी मौत से बचा, दर्दों वाली मौत से बचा। यूं बुला जैसे मक्खन से बाल निकलता है, हमारे बच्चों को सेहत दे दे, हमारी बीवियों को दे दे, हमारे छोटे बड़ों को दे दे, हमारे सारे जानने वाले ना जानने वाले सबको दे दे। इस मजमे में जितनों ने हाथ उठाए हैं सबसे राजी हो जा, सबसे राजी हो जा। जहाँ तक मेरी आवाज़ जा रही, जहाँ तक लोग मर्द और सुन रहे, सबसे राजी हो जा, सबसे राजी हो जा, सबसे राजी हो जा। मेरे देश को अमन का गहवारा बना दे, दयानतदारी का गहवारा बना दे, मोहब्बत का गहवारा बना दे, रंजिशें मिटा दे, सूबों की नफ़रतें मिटा दे, मजहब की नफ़रत मिटा दे, कौमों की नफ़रत मिटा दे, ज़ुबान की नफ़रत मिटा दे। या अल्लाह हमारे इस इदारे को भी कबूल फरमा ले, ये छोटा सा घोंसला बनाया है, तू चाहे तो इसे मेरे मौला एक बुलंदो बाला इमारत बना दे, चाहे तो हवा में उड़ा दे। तुझे कुदरत है, शायद कोई ना तुझे पेश करें, तेरी रहमत की आस और आसरा है। ये हमारे तलबा को कबूल फरमा, इन असाज़ा को कबूल फरमा, हमारे पास पढ़ने वाली बच्चियों को कबूल फरमा, उनकी मुअल्लिमात को कबूल फरमा, हमारे सारे इस मजमे को कबूल फरमा, जो जहाँ से आया उसका आना कबूल फरमा, दुनिया और आखरत की हर खैर अता फरमा, हर शर से बचा। या अल्लाह इनके दिलों में जो फरियादें दम तोड़ रही हैं तू सुन रहा है, इन सब की फरियादों को अरशों पे उठा ले और सब के सीनों को ठंडा कर दे। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन्नार व सल्लल्लाहु तआला अल नबी अल करीम। आमीन बिरहमतिक। हाँ।